The contents of this program may not necessarily represent the views of Umma Channel. Mola Ali ka pyara har pal ko ja raha hai noore nazar nabi ka beba se ja raha نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله معزز ناظرین آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں ٹروتھ بیہائنڈ دی کربلا اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اسپیشل پروگراموں کی یہ سیریز آپ لوگوں کے لیے امہ چینل نے شروع کر رکھی ہے اور آج الحمدللہ آٹھواں دن ہے اور آٹھویں ایپیسوڈ آپ دیکھ رہے ہیں اور آج کے پروگرام میں ٹاپک ہے بیٹل آف دی کربلا یعنی معرکہ کربلا اور اس میں آج مدینہ پاک سے آج پارٹ ون ہے اور آج ہم گفتگو کریں گے مدینہ سے کربلا تک کا جو سفر تھا حضرت امام عالی مقام سیدنا امام حسین علیہ السلام اور آپ کے ساتھیوں کا اہل بیت اطہار کا آج ہم اس پہ گفتگو کریں گے اور الحمدللہ میرے ساتھ جید علماء کرام کا ایک پینل تشریف فرما ہے وہ آج آپ کو حضرت امام عالی مقام سیدنا امام حسین علیہ السلام آپ کا اور اہل بیت اطہار کا مدینہ طیبہ سے روانگی اور کربلا تک کا سفر جو ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بیان فرمائیں گے اور آج اسی پہ ہم سوالات آپ کے لیں گے میں اپنے پینل کا تعارف کروانے سے پہلے ایک بات آپ سے عرض کر دینا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ کل کے پروگرام میں جس میں شہادت حسین علیہ السلام کا پس منظر یہ کل ہمارا ٹاپک تھا اور کل ہمارے ٹاپک سے کافی ہٹ کے سوال آپ لوگوں کے آئے اور مجبوراً ان کے جواب بھی ہمیں آپ کو پیش کرنا پڑے ان کے جواب دینا پڑے اور میں عرض یہ کر دوں کہ آج ہم اپنے ٹاپک سے ہٹ کے کوئی بھی سوال پروگرام میں شامل نہیں کریں گے آج آپ نے جو بھی سوال کرنا ہے ہمارے ٹاپک سے ریلیٹڈ کرنا ہے اور دیکھیں امہ چینل کا مقصد ہے آپ لوگوں کو سکھایا جائے آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ نالج دیا جائے اور آپ لوگوں کو اس ہسٹری کے بارے میں پتا چلے اور اگر آپ اس سے باہر نکل جائیں گے آپ کے سوالات ایسے آئیں گے یا اختلافی سوال آئیں گے تو امہ چینل تو ملانے کے لیے یہ امہ ہے سب کو ملانے کی کوشش کرتا ہے محبت دینے کی کوشش کرتا ہے محبتیں بانٹنے کی کوشش کرتا ہے اور اگر آپ اپنے ٹاپک سے باہر نکل جائیں گے یا سوالات ایسے کریں گے تو پھر وہ تھوڑی سی مشکل بنتی ہے ہمارے لیے بھی اور جو ناظرین بڑی محبت سے دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کے لیے بھی بڑی پرابلم بنتی ہے اور آج میں آپ سے گزارش کروں گا اور میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ عرض کر رہا ہوں بڑی معذرت کے ساتھ بلکہ رات کو بھی اگر کسی ہمارے بہن بھائی کا کوئی سوال رہ گیا ہو یا کسی وجہ سے کسی کی کوئی دل آزاری ہوئی ہے تو ہم اس کے لیے تو بیٹھتے نہیں میں اس کی آج بھی پیشگی بلکہ رات کو اگر کسی کی دل آزاری ہوئی اس کی بھی اور آج کے لیے بھی میں پیش کی معذرت بھی چاہتا ہوں لیکن بڑی محبت سے عرض کرتا ہوں کہ آپ لوگ آج پروگرام سے ریلیٹڈ اور آج کے ٹاپک سے ریلیٹڈ سوالات کریں گے اور ابھی میں آپ لوگوں کے سامنے اپنے پینل کا تعارف پیش کرتا ہوں اور میری دائیں جانب میرے پہلے مہمان آپ لوگوں کی جانی پہچانی شخصیت ہیں میرے برادر اکبر جناب صاحبزادہ پیر سید منور حسین شاہ صاحب بخاری تشریف فرما ہے اور انہی کے ساتھ آگے آپ لوگوں کی ایک اور جانی پہچانی شخصیت جناب حضرت علامہ مولانا محمد یونس مصباحی صاحب قبلہ وہ تشریف فرما ہے اور مصباحی صاحب قبلہ کے ساتھ آگے علماء اہل سنت میں ایک اور بہت بڑا نام جناب حضرت علامہ مولانا قاری واجد حسین چشتی صاحب تشریف فرما ہے اور ان کے ساتھ پھر آگے میرے چوتھے آج کے مہمان الحمدللہ اہل بیت اطہار کے گھرانے سے ان کا بھی تعلق ہے جناب صاحبزادہ سید علی رضا شاہ صاحب وہ تشریف فرما ہے میں اپنے سارے مہمانوں کو تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عرض کرتا ہوں
और नाजरीन मेरी दाई जानब आप लोगों को हज़रत इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में ले जाने के लिए और मनकबत सुनाने के लिए जनाब साहबजादा अदील अहमद रज़ाकी साहब तशरीफ़ फरमा है और मैं जनाब अदील अहमद रज़ाकी साहब को सलाम भी पेश करता हूँ और इसी के साथ मैं इनसे गुजारिश करूँगा और दावत पेश करूँगा कि मनकबत इमाम आप हमारे नाज़रीन की खिदमत में पेश फरमाएं। सबसे पहले अहले बैत की शान में मनकबत पेश करूँगा और ये कलाम हज़रत इमाम हसन रज़ा ख़ान फाज़िल बिर रहमतुल्लाह अलैह उनका पेश कर रहा हूँ। सल्लल्लाहु अलैहिका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। बाग जन्नत के हैं बहरे मदाहाने अहले बैत, बाग जन्नत के हैं बहरे मदाहाने अहले बैत, बाग जन्नत के हैं बहरे मदाहाने अहले बैत, तुमको मुजदा नार का है दुश्मनाने अहले बैत, तुमको मुजदा नार का है दुश्मनाने अहले बैत, अहले बैत पाक से गुस्ताखियां बेबाकियां, अहले बैत पाक से गुस्ताखियां लानतुल्लाहे अलैकुम दुश्मनाने अहले बैत, लानतुल्लाहे अलैकुम दुश्मनाने अहले बैत, लानतुल्लाहे अलैकुम दुश्मनाने अहले बैत। और बे इजाजत जिनके घर जिब्रील भी आते नहीं, बे इजाजत जिनके घर जिब्रील भी आते नहीं, कदर वाले जानते हैं कदरो शाने अहले बैत, कदर वाले जानते हैं कदरो शाने अहले बैत, बे इजाजत जिनके घर जिब्रील भी आते नहीं, कदर वाले जानते हैं कदरो शाने अहले बैत, कदर वाले जानते हैं कदरो शाने अहले बैत, बेअदब गुस्ताख फिरका
को सुना दे ए हसन बेअदब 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 गुस्ताख फिरका को सुना दे ए हसन यूं कहा करते हैं सुनी दास्ताने अहले बैत यूं कहा करते हैं सुनी दास्ताने अहले बैत यूं कहा करते सुनी दास्ताने अहले बैत बाग जन्नत के हैं बहरे मदाहाने अहले बैत तुमको मुजदा नार का दुश्मनाने अहले बैत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपने खूबसूरत मनकबत जनाब अदीलाबंद रज़ाक़ी साहब की ज़ुबान से सुनी, मनकबत अहले बैत और अहले बैत अतहार की खिदमत में हदीया अक़ीदत पेश किया गया। और नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी हमारे इब्तदाई राउंड में मेरे मेहमानाने गिरामी जो हैं अहले बैत अतहार की बारगाह में, बिलखुसूस हज़रत इमाम आली मकाम की बारगाह में हदीया अक़ीदत पेश करते हैं, और इंशाअल्लाह ताला अभी थोड़ी ही देर में वो हमारा राउंड जो है वो शुरू होने वाला है, और उसके बाद इंशाअल्लाह ताला फिर आप लोगों के लिए टेलीफोन लाइंस जो हैं वो ओपन हो जाएंगी। और हज़रत इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आप मदीना तैयबा को अलविदा कह के सिर्फ नाना के दीन को बचाने के लिए, शरीयत को बचाने के लिए, इस्लाम को बचाने के लिए मदीना तैयबा छोड़ रहे हैं, और वो मदीना तैयबा के जिससे आज हम गुनाहगार जाते हैं तो जब उसको छोड़ने का टाइम आता है तो हर आंख अश्कबार होती है, हर दिल बेकरार होता है। और वो इमाम आली मकाम जिनका सब कुछ मदीने में था, वो इमाम आली मकाम जिनकी वालिदा सैयदा तैयबा ताहिरा जनाब सैयदा फ़ातिमा तुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा वहाँ लेटी हुई हैं, हज़रत इमाम हसन पाक वहाँ लेटे हुए हैं और नाना जान वहाँ लेटे हुए हैं, वो मदीना जहाँ मरकद ज़हरा बतूल है, वो मदीना जो मलाइका की जाय नज़ूल है, उस मदीना को छोड़ के हज़रत इमाम आली मकाम अपना सफ़र शुरू कर रहे हैं। और जब नाना पाक की बारगाह में हाजिर होते हैं तो यूं अर्ज़ करते हैं, नाना तेरे करम के ख़ज़ीने की खैर हो। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ करते हैं कि नाना तेरे करम के ख़ज़ीने की खैर हो, दे भीख मुझको तेरे मदीने की खैर हो। मैं जा रहा हूँ छोड़कर आंखों के चैन को, या रसूलल्लाह मैं जा रहा हूँ छोड़कर आंखों के चैन को, उठकर गले लगाइए अपने हुसैन को। और हज़रत इमाम आली मकाम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में यूं सलामी पेश करने के बाद अहले बैत अतहार और पाक बीबियों को साथ लेकर मक्का पाक की तरफ बढ़ते हैं। और मैं अभी अपने मेहमानाने ग्रामी के पास जाऊंगा और उनकी खिदमत में गुजारिश करूंगा कि मदीना तैयबा से लेके करबला तक का जो सफ़र है आज इसके मुतल्लिक हमने अर्ज़ करना है। और मैं अभी मेरे बरादर अकबर, आप लोगों की जानी पहचानी शख्सियत जनाब साहबजादा पीर सैयद मुनव्वर हुसैन शाह साहब बुखारी किबला, आपकी खिदमत में गुजारिश करूंगा हज़रत, आज अपनी इब्तदाई गुफ्तगू नाज़रीन की खिदमत में पेश। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا صدقت يا رب العالمين وصدق رسوله النبي الكريم الامين الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله نهايت ہی شکر گزار ہوں اپنا امت چینل کا اور برادر اصغر جناب صاحبزادہ سید سجاد حسین بخاری آپ کا کہ آپ نے آج کی اس خصوصی مجلس میں امام علی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ بیکس پناہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے حکم فرمایا الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس پاک ذات کا کہ جس نے ہمیں امتی اپنے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بنایا کہ جن کے نسبت چاہے گھر کی ہو یا در کی ہو خون کی ہو یا مصاحبت کی ہو ہر اعتبار سے ہمارے لیے الحمدللہ الحمدللہ عزت احترام اور محبت کے صرف لائق ہی نہیں بلکہ ضروری ہے ہم اہل سنت والجماعت امام علی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مقدسہ سے محبت کو عقیدت کو واجب سمجھتے ہیں بلکہ فرض سمجھتے ہیں کہ ان کی محبت اور ان کی عقیدت کے بغیر ایمان ہی مکمل نہیں ہو سکتا جو کرب و بلا کا یہ عظیم سانحہ ہے آپ لوگ علماء حق سے یہ بات سنتے رہتے ہیں اور یہ گفتگو بھی سنتے ہیں کہ اس کی ابتدا سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اشارات سے ملتی ہے کہ یہ واقعہ کب ہوگا اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ دعا مشہور اس بات پر گواہ ہے حضرت امیر معاویہ کے وصال کے بعد ان کا بیٹا بدبخت یزید جب حکومت سنبھالتا ہے اب اس بدبخت کے ذہن میں ایک ہی خیال اور ایک ہی تصور ہے کہ اس وقت زمین کے اوپر تقوی و پرہیزگاری کا مجسمہ محبت اور پیار کا منبع اور دین کا رہبر ایک شہزادہ جو کہ مصطفیٰ کریم کی گود میں کھیلنے والے جو سیدہ فاطمہ زہرا کا دودھ پینے والے جو مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی نگاہوں میں پرورش پانے والے آج وہ موجود ہیں اپنی حکومت کو اگر مضبوط کرنا ہے اپنی سلطنت کو اگر مضبوط کرنا ہے اپنی بادشاہت کو اگر مضبوط کرنا ہے اپنی چودراہٹ کو اگر مضبوط کرنا ہے اپنے قوت کو اگر دکھانا ہے تو سب سے پہلے اس طاقتور ہستی کو جس کی طاقت دین کے اندر بھی ہے جس کی طاقت محبت کے اندر ہر مومن کے سینے کے اندر موجود ہے کیوں؟ اس لیے کہ صحابہ کرام اس وقت بھی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا یہ آیت جانتے تھے سنی اور اس پر عمل پیرا تھے یہی وجہ ہے کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ جن کا بہت بڑا نام ہے بڑا مقام ہے حضرت حسنین کریمین کو جب دیکھتے ہیں اور دیکھنے کے بعد بڑے بڑے صحابی حضرت عمر جیسی ہستیاں یہ بولتی ہیں کہ اے شہزادوں یہ جو سر کے بال اور یہ جو عزت ہے آپ کے صدقے سے ہے آپ کے گھر کی طفیل ہے آپ کے نانا جان اور آپ کے والدہ محترمہ اور بابا جان کا صدقہ ہے یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس بات کو بخوبی جانتے تھے اس کے باوجود حضرت امام علی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مدینہ المنورہ میں جب تشریف فرما ہیں آرام سے سکون سے جلوہ فروز ہیں ادھر جب یزید بیٹھتا ہے ولید بن عقبہ یہاں پر مدینہ کے گورنر ہیں ان کی جانب قاصد بھیجتا ہے کہ حضرت امام علی مقام سیدنا امام حسین سے اور حضرت عبداللہ ابن زبیر سے بیعت لی جائے اور دوسرے کچھ صحابہ کا نام بھی اس نے لکھ کر بھیجا اب یہ ہوا کہ حضرت امام علی مقام سیدنا امام حسین کی جانب سب سے پہلے ابن زبیر اور حضرت امام علی مقام کی جانب پیغام بھیجا ولید نے کہ آئیے آ کے یزید امیر المؤمنین بن چکا ہے نعوذ باللہ من ذالک یعنی وہ حاکم بن چکا ہے اور حضرت امیر معاویہ کا انتقال ہو چکا ہے
अब बैत का मामला है, आके गुफ्तगू कीजिए। हजरत इमाम आली मकाम जब तशरीफ लाए आपने कुछ असहाब के साथ, आपने कुछ गुलामों के साथ, आप दाखिल हुए वलीद के पास, आपने इरशाद फरमाया आप अंदर बैठकर और कमरे में बैठकर हुजरे में बैठकर मुझे इस बैत के मुतल्लिक क्यों कह रहे हो, अगर ये बात करनी है तो मैदान में निकल के लोगों को शामिल करके, मदीनातुल मुनव्वरा के वो लोग के जो सुबह शाम मेरे नाना के रोज़े पाक की चोटी की ज़ियारत करते हैं, मेरे नाना की कब्र अनवर का दीदार करते हैं, और मदीना तय्यबा की वो बहारें जो मेरी हर वक्त आंखों के सामने रहती हैं, मदीना तय्यबा के ये नज़ारे जो हर वक्त मेरे दिल के सुकून का बायस बनते हैं, और मदीना तय्यबा की ये हवा, ये फिजा जिसमें मैं हमेशा रहता हूँ, जिसमें मैं खेला हूँ, जिसमें मैं जवान हुआ हूँ, जिसमें मैंने अपने नाना जान से मोहब्बत की है, आज इस हवा और फिदा के दिखाए बगैर आज छुप के मुझे कहते हो, याद रख लो कि ये बात पहले ही बात जहन में बिठा लो कि मुझ जैसा, यानी हुसैन पाक ने अपनी तरफ इशारा किया कि मुझ जैसा उस जैसे की बैत कभी नहीं करता। क्यों? इसलिए कि हुसैन एक किरदार का नाम है, हुसैन एक अजमत का नाम है, हुसैन एक तहारत का नाम है, हुसैन नबी की बशारत का नाम है, हुसैन मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के खूबसूरत फूल का नाम है, हुसैन मोहब्बत रसूल का नाम है, हुसैन इश्क रसूल का नाम है। लिहाजा तुम ये चाहते हो कि छुप के ये कहूं, ना ना ऐसा मुमकिन नहीं है। मैं उसका बेटा हूं कि जिसने खैबर को फतह किया और जिसके हाथ ने कले को उखेड़ कर, यानी वो दरवाजा उखेड़ा, वो अली करमल्लाह वजह करीम है। मैं उसका बेटा हूं जो माँ सय्यदा फातिमा जहरा, नबी अकरम नबी मोहतशम के गोद में पलने वाली सय्यदा फातिमा जहरा है। लिहाजा सुनो, मुझ हुसैन को आप अंदर बुला के और खामोशी से एक शराबी की, एक फासिक फाजर की, यानी ये कहना कि मोदी जैसा उस जैसे की बात नहीं करता। हजरत इमाम अली मकाम ने पहले जुमले में बता दिया कि लोगों किसी फिक्र और गम में न रहना, ये दो ही फलसफे हैं, एक हक है एक बातल है, इधर हक है उधर बातल है, और बता रहा हूं कि मुझ जैसा उस जैसा मतलब क्या है, इधर पाक है उधर पलीदी है, इधर हक है उधर बातल है, इधर नबी का नवासा है उधर दीन का दुश्मन है, लिहाजा मोदी जैसा उस जैसे की बात नहीं करता। इनकार किया, और याद रख लें कि इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन का यह इनकार इस बात का बहुत बड़ा सबूत है, यह बहुत बड़ी दलील है। हजरत इमाम अली मकाम ने बता दिया कि लोगों यजीद के ये करतूत हैं, यजीद इस तरह का खबीस है, यजीद इस तरह का इंसान है। लिहाजा फिर वो वक्त भी आया मुझे जब मौका मिलेगा तो मैं बताऊंगा कि हजरत इमाम अली मकाम ने सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला ने अशार की सूरत में जब अपने नाना जान की बारगाह में हाजिरी पेश की, जब दरबार रसूल पर हाजिरी पेश की, जब जमीन मदीना देखा कि तंग होती जा रही है, जब ये देखा कि जालिम बढ़ता ही आगे जा रहा है, तो फिर मदीना तय्यबा को खून से बचाने के लिए, मदीना तय्यबा को खून की नदियों से बचाने के लिए आपने पाक मदीना को खैरबाद कहने का जो मौका आया, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, सय्यदा पाक की बारगाह में जब मुझे इजाजत देंगे तो जरूर मैं वो अशार पढ़ूंगा कि आपने नाना जान की बारगाह में हाजिर होते हुए जब ये कहा था कि सलाम ए जद्दे अमजद ए मेरा मुंह चूमने वाले, सलाम ए जद्दे अमजद ए मेरा मुंह चूमने वाले, मुझे दोषे मोहब्बत पर उठाकर घूमने वाले। और इनको मैं आज की इस मजलिस में चाहूंगा कि जब मौका मिलेगा तो मैं थोड़ा सा इनको तरन्नुम की सूरत में चंद अशार पढ़ूं, ताकि इस मजलिस में यह पता भी चले कि हम करबला का जिक्र करने के लिए बैठे हैं और मुस्तफा करीम के नवासे का जिक्र करने के लिए बैठे हैं। बस वो जमीन जब तंग होती गई, हजरत इमाम अली मकाम ने इनकार किया, ये इनकार फिर आहिस्ता आहिस्ता भारी होना शुरू हुआ। हजरत इमाम अली मकाम उसको बता के बाहर निकले, और बाहर निकलने के बाद मरवान बिन हकम वहां मौजूद था। मरवान बिन हकम की थोड़ा सा तारफ जरूरी है। मरवान बिन हकम वो है कि जब वो पैदा हुआ उसको उठाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लाया गया, जब हुजूर की बारगाह में लाया गया और कहा गया कि या रसूलुल्लाह कुछ मुंह में चुबा के, कुछ अपने मुंह में चुबा के तो इसके मुंह में डाला जाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने क्या इरशाद फरमाया कि हुवल वज़ुल हुवल वज़ु बिनुल वज़ा हुवल वज़ु बिनुल वज़ग, सुनो ये वो गरगट का बेटा गरगट है, यानी सुनो जिसके लिए तुम कहते हो ये इस काबिल नहीं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर से इसकी कोई निस्बत हो जाए या हुजूर के ज़ुबान मुबारक से इसकी कोई निस्बत हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह फिर मेरे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे पाक ने उस मरवान बिन हकम के सामने मदीना तय्यबा की उस खूबसूरत बहार को इस अंदाज से अलविदा कहा
जब मरवान ने कहा कि लोगों ऐ वलीद तू हुसैन को जाने देने लगा है, याद रख ले ये ताकतवर हस्ती है, ये बहुत हिम्मत वाली हस्ती है, अगर तुमने इसको आज पकड़ा ना तो फिर याद रख लो नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, ये क्या करेगा हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक इनकलाब बपा करेगा, लिहाजा आज पकड़ या तो बैत करवा या फिर इन्हें कत्ल कर दे नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। हज़रत इमाम अली वक़ाम ने जो उससे जवाब दिया इंशाअल्लाह वो आगे अर्ज करता चलूँगा। अल्लाह करीम ने अहले बैत अतहार की इस हिम्मत को, इस शान को और फिर हुसैन पाक की इस अजमत को क़यामत तक बुलंद करना था, लिहाजा ये वाक़िया फिर शुरू हुआ। अल्लाह जल्ला शानहू व तम्मा एहसानहू हमें हक का साथ देने की तौफीक अता फरमाए और बातिल से हमेशा टकराने की तौफीक अता फरमाए। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। नाज़रीन आपने सुना भाई जान क़िबला से बहुत खूबसूरत इब्तदाई गुफ्तगू सुनी आपने, और अभी मैं मेरे अगले मेहमान जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद यूनस मिसबाही साहब क़िबला के पास जाऊंगा, और हज़रत आपकी खिदमत में भी गुजारिश है कि आप इब्तदाई गुफ्तगू नाज़रीन की खिदमत में पेश फरमाएं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन, अम्मा बाद, फऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वत्तबी सबीला मन अनाब इलै, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। शाह साहब क़िबला में आपका शुक्रगुजार हूँ माँ चैनल के मुंतज़मीन का कि आज के इस प्रोग्राम में आपने मुझे मधु किया, और उम्मा चैनल के नाज़रीन की खिदमत में हज़रत इमाम अली मकाम शहीद आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो के मदीना शरीफ से मक्का तक और वहाँ से लेके कूफा तक के सफ़र के मौजू पर कुछ मारूज़ात पेश करने का मौका मरहमत फरमाया। अल्लाह ताला मुझे हक कहने, सबको हक सुनने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हज़रत अमीर माविया रदी अल्लाह ताला अन्हो का विसाल 22 रजब को हुआ और आप दुनिया से तशरीफ़ ले गए, और उसके बाद में यजीद ने तख्ते खिलाफत संभाला और लोगों से बैअत लेना शुरू किया। तो उससे अवलन तो एक बात ये ज़ाहिर होती है कि अगर यजीद की बैअत पहले कर ली गई थी, जैसा कि तारीख़ी रिवायतें बता रही हैं, यजीद की बैअत पहले कर ली गई थी, तो फिर तख्ते खिलाफत पर बैठने के बाद लोगों से बैअत की मांग कैसे। सही। और यजीद तख्ते खिलाफत पर बैठा और उसने जो सबसे पहले बैअत की मांग की तो वो हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो, उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो। तो इसलिए मांग की कि यजीद ख़ुद बताना चाहता है कि इस हुकूमत में अगर किसी का मकाम सबसे बुलंदो बाला है और लोग जिसकी तरफ झुक सकते हैं और जिसके हाथ पर बैअत कर सकते हैं, वो हस्ती हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो की है, इस वजह से सबसे पहले बैअत उनसे ले लेनी चाहिए ताकि फिर कोई दूसरा हिम्मत ना कर सके। तो यजीद ने इस मांग से हज़रत इमाम आली मकाम के मकाम व मर्तबा को खुद वाज़े कर दिया। बेशक अगर ऐसा ना होता तो वह ऐसे उनसे मांग ना करता, सबसे करता, उस उमूमियत में उनको शामिल करता, मगर खुसूसियत के साथ बैअत लेना इस बात की दलील है कि वो खुद इस बात का इकरार कर रहा है कि सबसे ऊंचा और सबसे बुलंदो वाला मकाम हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो का है। मैं दो तरफा बात इस सिलसिले में बताऊं कि यजीद की जहां तक बात है तो अव्वलन तो यजीद की जो पैदाइश है वो 25 या 26 हिजरी के अंदर हुई, और रसूल अकरम अलैहि सलातो तस्लीम के दुनिया से तशरीफ़ ले जाने के तकरीबन 15 साल के बाद, 15 साल के बाद तो वो दुनिया में आया, तो ज़माना रसूल तो उसने पाया ही नहीं। और वो बेटा है हज़रत अमीर माविया का, और हज़रत अमीर माविया अगरचे सहाबी हैं मगर सहाबा के दरमियान भी ग्रेट और उनके दरजात मुख्तलिफ हैं। बेशक तमाम दरजात, तमाम सहाबा को एक पल्ले में और एक दर्जे में ला करके नहीं नापा जा सकता। बेशक कि अगर ऐसा ही होता तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक सबसे ऊपर ना होते। हाँ। तो दरजात उनमें मुख्तलिफ हैं, लिहाजा हज़रत अमीर माविया कहाँ
और हजरत अली मुर्तजा कहां? हजरत अली मुर्तजा हाय हाय रसूल अकरम अलैहि सलातो तस्लीम की बारगाह में परवरिश पाने वाले। क्या बात मिस भाई साहब, क्या बात। बचपन ही से बारगाह रिसालत में रहने वाले हैं। वाह वाह। 10 साल की उम्र थी वहां से इस्लाम कबूल करने वाले हैं। उनका उनकी जिंदगी का कोई लम्हा कुफ्र में गुजरा ही नहीं। जबकि हजरत अमीर माविया मुसलमानों के खिलाफ काफिरों के साथ रहकर जंग भी लड़ चुके हैं। ये और बात है कि सहाबी बन जाने के बाद में उनका भी मकाम ऊंचा हो गया, लेकिन उतना नहीं जितना अली करम अल्लाह ताला वजूल करीम का। मैं बस आपको कंपेयर इसलिए बताता हूं ताकि दुनिया वालों को पता चले कि यहां हुआ क्या है। हकीकत से आशना करना ये भी अहले सुन्नत वल जमात का सेवा है कि हम सिर्फ ऐसी गुफ्तगू नहीं करते कि शुबहात पैदा करे, हम लोग वो गुफ्तगू करते हैं कि हर शुबह का वो दफिया बन सके। बेशक ये हजरत इमाम अली मकाम का ये दर्जा है कि आपके बाप बचपन ही से बारगाह रिसालत में रहे, कुफ्र वहां तक पहुंचा ही नहीं है और बालिग होने से पहले ही मुशर्रफ भाई सलाम हो चुके हैं। आपकी माँ खातून जन्नत हजरत फातिमतु जहरा है और हजरत फातिमतु जहरा रजी अल्लाह ताला अन्हा की खिदमत में आपने जिंदगी गुजारी। 7 या 8 बरस का जमाना खातून जन्नत की गोद में गुजार रहे इमाम अली मकाम और बारगाह रिसालत में खेल रहे हैं अली मकाम। हजरत इमाम मुर्तजा से तालीम ले रहे हैं इमाम अली मकाम। क्या उनके दर्जे को कोई पा सकता है? हाय हाय। अगले सहाबा अपनी जगह पर हैं, लेकिन बाद का जो मकाम है जहां से हजरत इमाम हुसैन और यजीद का जमाना शुरू होता है, वहां हजरत इमाम अली मकाम सबसे ऊपर है। बेशक। और उनके उनसे ज्यादा टॉप पर कोई भी नहीं है। ये हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का मकाम है। यजीद ने खुद दुश्मनी करके, दुश्मन ने खुद वाज़े किया है कि हुसैन से बड़ा कोई नहीं है, अगर मैं उनसे खिलाफत की मांग न करूंगा तो दूसरे उनके हाथों पर अगर बैअत कर लेंगे तो मेरे तो हाथ से खिलाफत ही चली जाएगी। इसलिए उसने सबसे पहले हजरत इमाम अली मकाम से बैअत की मांग की। अब ये है, ये हजरत इमाम हुसैन का दर्जा। हजरत इमाम हुसैन सहाबी हैं, चूंकि आप 7 बरस के हुए तब हुजूर पाक दुनिया से तशरीफ ले गए और उलमा अहले सुन्नत का इस बात के ऊपर इत्तेफाक है कि सहाबी के लिए बालिग होना शर्त नहीं है, मगर वो जी फहम हो जाए और बारगाह रिसालत में हाजिरी दे तो उसको भी शर्फ़ सहाबियत मिल जाता है। हजरत इमाम अली मकाम बारगाह रिसालत में हाजिरी दिए हैं और 7 बरस तक का आपका ज़माना रहा है जिसमें आपने बारगाह रिसालत से सिर्फ फैज़ ही नहीं पाया है बल्कि रसूल पाक की बारगाह में खेले भी हैं। कहीं रसूल पाक ने उनको अपने कांधों पर उठाया है, कहीं रसूल पाक सवारी बन के इमाम हसन और हुसैन को अपने ऊपर सवार कर रहे हैं। और जब कोई पूछने वाला पूछता है कि ये सवार तेरी सवारी कितनी अच्छी है, तो सरवरे आलम फरमाते हैं कि सिर्फ सवारी को मत देखो, ये भी देखो सवारी पर सवार होने वाला कौन है, उसका मकाम और मर्तबा कितना बुलंद और बाला है। हुजूर ने अपनी पीठ पर इमाम हसन और हुसैन को सवार करके, अपने कांधों पर इमाम हसन और हुसैन को बिठा करके, अपने पहलू में इमाम हसन और हुसैन को चिमटा करके रसूल पाक ने यह बता दिया है कि जिस रसूल ने इमाम हसन और हुसैन को इतना ऊंचा किया है उस इमाम हुसैन हुसैन का मकाम मर्तबा कोई भी नहीं गिरा सकता है, कोई भी नहीं गिरा सकता है। वो सहाबी रसूल हैं, तो हर निस्बत से नापो, नाना की निस्बत से नापो तो अजीम, बाप की निस्बत से नापो तो अजीम, माँ की निस्बत से नापो तो अजीम, नानी की निस्बत से नापो तो अजीम, खालाओं की निस्बत से नापो तो अजीम, मामुओं की निस्बत से नापो तो अजीम। जिस पहलू से हजरत इमाम अली मकाम को देखा जाए, हर पहलू से बेमिसाल नजर आ रहे हैं। उस इमाम अली मकाम का यह हक था कि मनसबे खिलाफत को वो संभालते, उस इमाम अली मकाम का हक था कि हजरत इमाम हसन ने अपनी खिलाफत ये हजरत अमीर माविया को सुपुर्द की थी, इसलिए मनसबे खिलाफत तो हजरत इमाम हसन का था और उसे चाहिए था कि अमीर माविया के बाद ये हजरत इमाम हुसैन को मिले और हजरत इमाम हुसैन को दावा करने का पूरा हक हासिल है। इसलिए कि इस बात पर भी उलमा अहले सुन्नत वल जमात का इत्तेफाक है कि वो आदमी या तो मजलिस शूरा में खिलाफत रखी जाए और अहले हल्लो अक्द उसे पसंद करें और उसके बाद खिलाफत का इंतखाब हो, जैसा कि रसूल अकरम अलैहिस्सलातु तस्लीम ने उसको मशवरे के ऊपर छोड़ दिया था, या फिर कोई खलीफा आदिल हो
जो उसका इंतखाब करे, या फिर जो खलीफा एक जमात को जो लायक है उनका इंतखाब करके खिलाफत को उनके दरमियान में छोड़ दे और वो खिलाफत का इंतखाब करे, या फिर जो आदमी खिलाफत का और के मनसब के लायक हो वो आदमी अज खुद दावा करे। तो हज़रत इमाम आली मकाम को ये हक था कि वो खुद दावा करें, मगर उसके बावजूद भी आप तो खामोश थे, आपने दावा नहीं किया है, आप इस खिलाफत के मनसब को विरासत का मनसब नहीं समझ रहे थे, इस वजह से हज़रत इमाम आली मकाम ने दावा नहीं किया। अगर चाहते तो दावा भी कर सकते थे, मगर अमीर माविया के विसाल के बाद में उन्होंने उस मसले को नहीं उठाया, खामोश रहे, ये बताने के लिए कि जो पहले के खुलफा से चला आ रहा है कि किसी ने वसीयत नहीं की है, बल्कि जो लाइक है उसको अहले मजलिस के ऊपर छोड़ा है, तो इस तरीके से मैं भी इस मसले को दरमियान में छोड़ूं और लोग इंतखाब करेंगे, मगर ऐसा ना हो सका और यजीद ने ज़बरदस्ती हुकूमत करके उसके बाद में ज़बरदस्ती इन मुकद्दस अशखास से ये कहा कि मेरी बेअत में शामिल हो जाए। तो हज़रत इमाम आली मकाम के मर्तबे में यजीद को किसी पल्ले में नहीं लाया जा सकता है, इसलिए कि वो सहाबी हैं, ये सहाबी नहीं है, वो अहले बैत हैं, ये अहले बैत नहीं है, उनके वालिद साबिकीन अव्वलीन में से है, इनके वालिद साबिकीन अव्वलीन में से नहीं है, और वो हमेशा मुसलमान ही में उनकी नस्ल चली है, यहाँ पहले कुफ्र था फिर बाद में नस्ल चली है। तो इमाम आली मकाम का दर्जा और मकाम इतना ऊंचा है, यही वजह है कि उस ज़माने में भी किसी ने ये नहीं कहा कि इमाम आली मकाम ने यजीद के खिलाफ बगावत की है। बगावत का लफ्ज़ इस ज़माने में बोला जा रहा है, खैरुल कुरून में किसी ने नहीं बोला है कि इमाम हुसैन ने बगावत की है। सभी जानते थे कि हुजूर पाक ने सिर्फ दो ही पहचान बताई है, एक पहचान ये है कि हर ज़माने में मा अना अलैहि व असहाबी ये हक की पहचान होगी, और हर ज़माने में अहले बैत के साथ रहना ये हक की पहचान होगी। अल्हम्दुलिल्लाह हम साथ दे रहे हैं इमाम हुसैन का, हम सहाबा का भी साथ दे रहे हैं, इमाम हुसैन का भी साथ दे रहे हैं, मा अना अलैहि असहाबी, और उस दलील के मुताबिक दोनों हक्कानियत हमारे पास में है। इसलिए इमाम हुसैन के मुकाबले में यजीद को किसी भी पहलू पर अहले सुन्नत वल जमात कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। जो यजीद का किसी भी तरह से हिमायती बन जाए तो अहले सुन्नत के उलमा उसे अहले सुन्नत के मसलक में कबूल करने के लिए भी तैयार नहीं हो सकते। माशाल्लाह माशाल्लाह। नाज़रीन, आपने खूबसूरत गुफ्तगू सुनी जनाब हज़रत अल्लामा यूनस मिसबाही साहब की वजह से, और अभी मैं मेरे अगले मेहमान जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना कारी वाजिद हुसैन साहब क़िबला आपकी खिदमत में गुजारिश करूँगा कि हज़रत आप भी आज के टॉपिक के हवाले से इब्तदाई गुफ्तगू नाज़रीन की खिदमत में पेश फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, قل لا سلكم عليه اجرا الا الموده في القربى صدق الله العظيم। انتہائی محترم قبلہ شاہ صاحب اور محترم حاضرین و سامعین, میں قبلہ شاہ صاحب آپ کا اور امہ چینل کے انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج اس روحانی اور انتہائی अज़ीम प्रोग्राम में मुझे शिरकत की दावत बख्शी। मुझसे पहले क़िबला शाह साहब ने और हज़रत अल्लामा यूनुस मिसबाही साहब ने इंतहाई ख़ूबसूरत और इंतहाई इल्मी गुफ्तगू इरशाद फरमाई है। मैं सैयद पीर नसीरुद्दीन नसीर के एक शेर से बात शुरू करता हूँ कि ये जो दास्तान है, ये जो ज़िक्र है हज़रत सैयदना इमाम अली मकाम का, वो फरमाते हैं तड़प उठता है दिल लफ्ज़ों में दोहराई नहीं जाती, तड़प उठता है दिल लफ्ज़ों में दोहराई नहीं जाती, ज़बाँ पर करबला की दास्तान लाई नहीं जा सकती। अल्लाह, हकीकत ये है कि करबला की एक ऐसी दास्तान है जो ज़बाँ पर नहीं लाई जा सकती है। दिल कांप उठता है, रूह बेचैन हो जाती है, और पीर साहब फरमाते हैं दलील इससे हो बढ़ के क्या शहीदों की तहारत पर, दलील हो इससे बढ़ के क्या शहीदों की तहारत पर, कि मैयन दफन की जाती है ना लाई नहीं जाती। आप फरमाते हैं
कि नसीर आखिर अदावत की भी कुछ आदाब होते हैं, किसी बीमार को जंजीर पहनाई नहीं जाती। अदावत के भी कुछ आदाब होते हैं, किसी बीमार को जंजीर पहनाई नहीं जाती। ये तो ऐसी दास्तान है कि बीमारों को भी जंजीरें पहनाई गई हैं। मोहतरम हाजरीन और नाजरीन, जनाबे सैयदना इमाम आली मकाम और आपके रफका का जिक्र करना, आले बैत का जिक्र करना मैं अपनी बख्शिश की दलील समझता हूँ। और एक हदीस शरीफ में अर्ज करता हूँ, वमन माता अला हुब्बे आल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जअलल्लाहु लहू कब्रहु मज़ारन लिलमलाइकतिर रहमा। फरमाया जो आले बैत की मोहब्बत में मर गया उसके मज़ार को रहमत के फरिश्ते घेर लेते हैं, मज़ार बना जाते हैं। तो उनका जिक्र करना ये भी बासे बरकत और रहमत है। इस चैनल का मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि पहले दिन से इन हस्तियों का जिक्र कर रहा है, हम घर बैठ के सुन रहे हैं और कैसा खूबसूरत जिक्र और कैसी इल्मी मालूमात हम तक पहुँच रही हैं। अल्लाह ताला इसको कायम और दायम रखे। हजरत इमाम आली मकाम ने जब मदीना आतर छोड़ा, जैसे किबला शाह साहब ने फरमाया है कि मदीना आतहर को छोड़ना कोई आसान काम नहीं है, बेशक आज के जाने वाले मुसलमान के लिए आसान नहीं है, और जना वहां तशरीफ फरमा हो उनके लिए मदीना आतहर को छोड़ना बहुत मुश्किल मरहला था। और फिर आपकी वालदा मोहतरमा का मज़ार शरीफ भी वहां था, अजीज व अकारब के मज़ारात थे, सहाबा इकराम के मज़ारात थे, और जो लोग उस वक्त जिंदा मौजूद थे वो भी परेशान थे कि इमाम आली मकाम हमसे जुदा हो रहे हैं, वो भी परेशान थे। लेकिन बहरहाल आपने मदीना आतहर को एक ख़ास मिशन के लिए, एक ख़ास मकसद के लिए छोड़ा। और जब आप मक्का मुकर्रमा पहुँचते हैं तो उस वक्त भी आपका इस्तकबाल होता है और आपको अजीम इज्जत और एहतराम की निगाह से देखा जाता है। और फिर आप वहाँ से कूफा की तरफ चलते हैं और उस मैदान कारज़ार में आते हैं जिसको बयान करते हुए सदियां बीत गई हैं लेकिन आज भी इंसानों की आंखों में आंसू जारी हैं। और इतना कुछ लिखा गया इस मौजू पे, अशआर की दुनिया देखें। मैं पढ़ रहा था, हजरत पीर सैयदना मेहर अली शाह साहब ने अपने मरफूजात पे वो अशआर लिखे जो किसी ने इसी मकाम को देख के लिखा था, और आपने उनको खसूसी तौर पर बयान फरमाया। फरमाया जब आप मैदान में जाते हैं तो किसी ने लिखा था इमाम की शान में किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है। तो जब मैंने पीर मेरे शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के किताब में इन अल्फाज को पढ़ा, आपने फरमाया देखो किसने किस मोहब्बत का इजहार किया है कि किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है, रन एक तरफ चरखे कोहन कांप रहा है। और शमशीर बकफ देख के हैदर के पिसर को, शमशीर बकफ देख के हैदर के पिसर को जिब्रील रस्ता है समेटे हुए पर को। तो वो मकाम था इमाम आली मकाम, उस मकाम पे पहुंचे। लेकिन आप अंदाजा फरमाएं कि इतना बड़ा मार्का था, इतना बड़ा मुश्किल मरहला था, सफर था, लेकिन आशूरा की शब भी इमाम आली मकाम ने इबादत करते हुए गुजारी है, आशूरा की शब भी आपने सजदा करते हुए गुजारी है। और फिर आप हुसैन की अजमत और शान देखें कि जब आप सुबह उस मैदान में हाजिर होते हैं, तकरीब लाते हैं, तो हजारों के काफिले लोग सामने खड़े हुए हैं, पैसे भी हैं, भूखे भी हैं, लेकिन इमाम खड़ा हुआ है अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए इमाम आली मकाम वहां हाजिर है। अकबर की लाश भी है, असगर की लाश भी है, और अब्बास का बाजू भी है, और हमशीरा के बेटों के वलाशे भी हैं, भाई के बेटे कासम की सामने लाशें हैं। और फिर ये भी इमाम जानते हैं कि ज़ैनब ने वापस भी जाना है, उनकी क्या सकीना को भी देख रहे हैं, आबिद बीमार को भी देख रहे हैं। लेकिन ये मरहले में पता चलता है इमाम आली मकाम को जो अल्लाह ने सबर अता फरमाया था, जो अजमतें आपको अता फरमाई थी, यही वजह है कि सुबह कयाम कयामत तक आपका जिक्र बाकी रहेगा। इंशाल्लाह आपको लोग हदीये तबरीक पेश करते रहेंगे। इंशाल्लाह अल्लाह इस हमारी हाजिरी को भी उनकी जनाब में कबूल फरमाए। आमीन आमीन। नाज़रीन, आपने इब्तदाई गुफ्तगू और खूबसूरत गुफ्तगू जनाब हजरत अल्लामा क़ारी वाजिद हुसैन साहब से सुनी है।
और अभी मैं मेरे आज के आखिरी मेहमान जनाब साहबजादा सैयद अली रज़ा शाह साहब के पास चलता हूँ और शाह साहब की खिदमत में भी मैं गुजारिश करता हूँ। हज़रत आप भी इब्तदाई गुफ्तगू नाज़रीन की खिदमत में पेश फरमाएं। शुक्रिया जनाब। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम व अला आलिहिल अज़ीम असहाबिल फ़खीम अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़क़ुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नबतहिल फ़नजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोज़्ज़ो मोहतरम क़िबला सैयद सज्जाद हुसैन शाह साहब बुखारी, मैं आपका मशकूर हूँ और उमा चैनल की इंतज़ामिया का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज के इस अजीम प्रोग्राम में मुझे भी अहले बैते अतहार के हुजूर में अपना हदिया अकीदत पेश करने का मौका इनायत फरमाया। मोहतरम नाज़रीन कराम, करबला की दास्तान एक दुनिया की अजीब तरीन दास्तान है। इस चश्मे फलक ने बेशुमार अलमिये देखे, तारीख इंसानी ने बेशुमार करबनाक मनाजिर देखे, लेकिन ऐसा मंजर शायद ही कभी इस सफ़ाए हस्ती पे गुज़रा हो कि एक नबी की उम्मत ने उसी नबी की आल को भूखे और प्यासे शहीद कर दिया। तो ये सारी दास्तान इंतहाई अजीब व गरीब है। इसीलिए जब इमाम अली मकाम के सर मुबारक को नेज़े की नोक पर सजाकर कूफे के शाम के दमिश्क के बाज़ारों में से गुजारा जा रहा था तो एक कारी कुरान तिलावत कर रहा था और सूरह काफ की इन आयात को तिलावत कर रहा था कि असहाबे काफ का जो वाक़या है वो इंतहाई अजीब व गरीब है। तो इमाम अली मकाम के सर मुबारक में से ये आवाज़ आती है कि इन न कतली व हमली आजब मिन असहाबिल काफ, कि बेशक मेरा कत्ल किया जाना और मेरे सर को उठाए उठाए फिरना ये असहाबे काफ के वाक़े से भी अजीब तर है। क्योंकि असहाबे काफ के जो दुश्मन थे वो गैर लोग थे, वो मुशरिक थे, वो काफिर थे, लेकिन मेरे जो दुश्मन हैं वो मेरे नाना जान का कलमा पढ़ने वाले हैं। तो सामीन मोहतरम, ये इंतहाई अजीब व गरीब दास्तान है। और इस बात को भी समझना होगा कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ये शहादत ये कोई महज एक हादसा नहीं था, ये महज एक एक एक्सीडेंट वाला वाकया नहीं था, बल्कि ये एक ऐसी ऐसा वाकया था कि जिसकी पेश गोई नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने दौर में फरमा दी थी। और अहले बैत में ये रिवायात मिलती हैं कि अहले बैत में ये बात मशहूर थी कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला में शहीद होना है। और हज़रत अली करमजल करीम जब जंग सफीन के लिए रवाना हुए तो करबला के मकाम पर जब आप उतरे तो आपने सवारी रोकी और वहाँ आप अश्कबार हुए तो और साथियों ने पूछा कि हुजूर आप क्यों अश्कबार हैं? तो आपने फरमाया कि हा होना रिहालुहुम व हा होना मकातिलुहुम, कि यहाँ उनकी सवारियाँ उतरेंगी, यहाँ वो कत्ल किए जाएंगे, यहाँ वो शहीद किए जाएंगे। यानी तमाम अहले बैत अफराद अहले बैत को ये पता था कि बिल आखिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ ये वाकया पेश आना है। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि इख्तियारी मौत है बचपन की तैयारी के साथ, इख्तियारी मौत है बचपन की तैयारी के साथ, कौन कहता है कि मरगे नागहां है करबला। तो ये नागहानी मर्द नहीं थी। देखिए पैदाइश इमाम से देख लें कि जब इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत होती है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं, गोद में उठाते हैं, आपके गर्दन अकदस पे बोसा देते हैं, लोग बच्चे पैदा होते हैं तो वालिदैन उनके अज़ा अक़रबा बच्चों का मुँह चूमते हैं, उनके रुखसार चूमते हैं, पेशानी चूमते हैं, सरकार हुसैन का गला चूम रहे हैं। पता है कि करबला में इसी गले पे खंजर चलना है। और फिर देखें सरकार दुआ क्या फरमाते हैं, सरकार इरशाद फरमाते हैं बच्चे पैदा होते हैं तो वालिदैन अज़ा अक़रबा उनकी दराजी उम्र की दुआ करते हैं, उनके तूले उम्र की दुआ करते हैं, उनके लिए उनके इल्म की दुआ करते हैं, उनके लिए नेमतों की दुआ करते हैं। लेकिन देखिए सरकार की दुआ पे गौर कीजिए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए सरकार क्या दुआ फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा आतिल हुसैना सब्र व अजरा, ऐ अल्लाह हुसैन को सब्र अता फरमा और सब्र का अजर अता फरमा। सरकार को पता था कि मेरे हुसैन को सब्र की ज्यादा जरूरत पेश आएगी। और
सामीन मोहतरम, इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत और फिर आपका ये जो आज का जो मौजू है यानी मदीना शरीफ से आपकी रवानगी और मक्का शरीफ और फिर करबला शरीफ में आपका पहुँचना, ये पूरा मौजू इंतहाई तारीखी और तफसील तलब है। इंशाअल्लाह इस पर मज़ीद मारूजात भी आप उलमा से सुनेंगे। सिर्फ ये एक बात देखें कि मदीना शरीफ इमाम अली मकाम का मदीने को देखना ही छोड़ना ही अगर देखें कि मदीना वो शहर है कि सरकार की हदीस है, सरकार फरमाते हैं सहाबा को कि तुम में से जिससे हो सके कि मदीने में मरे तो उसे चाहिए कि मदीने में मरे, यानी मदीना। और इमाम अहमद इमाम मालिक में रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके बारे में ये मशहूर है कि आपने सारी ज़िंदगी में एक हज किया है और फिर मदीने शरीफ से नहीं निकले, क्योंकि आपने आपने जब पूछा गया तो आपने फरमाया कि मैं मदीने में ही मरना चाहता हूँ। तो मदीना छोड़ना भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कितनी बड़ी कुर्बानी थी। और फिर आगे कुर्बानियों की एक तवील फहरिस्त है, वो कौन सा रिश्ता है, वो कौन सा ताल्लुक है, वो कौन सी मोहब्बत है कि जिसको हुसैन ने रब की के खातिर कुर्बान नहीं किया। अल्लाह पाक हमें हुसैन के मकाम को समझने की तौफीक अता फरमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह। नाज़रीन, आपने खूबसूरत गुफ्तगू सुनी जनाब सैयद अली रज़ा शाह साहब से। और अभी नाज़रीन हमारे प्रोग्राम में छोटी सी ब्रेक का टाइम है और ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं और फिर आप लोगों के लिए टेलीफोन लाइन ओपन हो जाएंगी और आपको भी प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। और आज आप प्रोग्राम में शामिल हों, जो भी आप इंशाल्लाह सवाल करेंगे उसका जवाब आपको अर्ज किया जाएगा। और मैं फिर एक बात अर्ज करना चाहता हूँ, पहले भी मैंने अर्ज किया है कि कल आप लोगों ने बहुत सारे टॉपिक से हट के सवाल किए हैं और जिनका जवाब हमें फिर मजबूरन, आप जब सवाल करते हैं उनका जवाब देना हमारी जिम्मेदारी होती है। और अगर हमारे कुछ बहन भाइयों के सवाल रात के रह गए तो वो टॉपिक से हट के थे, जो हम दे सके उनके दिए। और इसके अलावा भी मैं ये अर्ज करता हूँ कि अगर किसी हमारे बहन भाई की कोई दिल आज़ारी होती है तो हम उसे माजरत ख्वाह हैं, लेकिन आपसे गुजारिश ही है कि आप टॉपिक से रिलेटेड रहें, आप प्रोग्राम में इन रहें, टॉपिक से रिलेटेड रहें। जब आप प्रोग्राम में इन रहेंगे, टॉपिक से रिलेटेड सवालात करेंगे, तो इंशाल्लाह ताला मेरा खूबसूरत पैनल आपको खूबसूरत कुरान सुन्नत की रोशनी में जवाबात भी अर्ज करेगा। मिलते हैं ब्रेक के बाद। का प्यारा कर्बल को जा रहा है, नूरे नजर नबी का तैबा से जा रहा है। मौला अली का प्यारा पल को जा रहा है, नूरे नजर नबी का तैबा से जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमारे प्रोग्राम का टॉपिक जो है ये बैटल ऑफ करबला है, और इसी हवाले से आपने सवालात आज पेश करने हैं। और अभी थोड़ी ही देर में आप हमारे स्टूडियो का नंबर अपने टीवी स्क्रीन पर अभी देख लेंगे। और आपसे गुजारिश है कि आप प्रोग्राम में शामिल हों और मेरे मुअज़्ज़ज़ पैनल में मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम तशरीफ़ फरमा हैं। आप हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपके साथियों अहले बैत अतहार, जिनने मदीना पाक से मक्का पाक की तरफ सफ़र किया और मक्का पाक से फिर आगे करबला तक पहुँचे, आज हमारा ये टॉपिक है, इसके मुतल्लिक आप पूछें। आप कब चले, कहाँ चले, कब रुके, और आपको सहाबा कहाँ कहाँ मिले, किस किस सहाबी ने आपको क्या क्या मशवरा दिया, इस तरह के आप सवालात करेंगे, आपके नॉलेज में इजाफा होगा। आपको पता चलेगा उस यजीद लईन लानती ने ये जो जुल्म किया है, इससे पहले हजरत इमाम आली मकाम को रोकने वाले लोग थे, वो रोक रहे थे, और साथ ये भी कहते रहे कि ये वफा करने वाले नहीं हैं, ये कूफी ला यूफी हैं, ये हमेशा दगा करने वाले हैं, आपके बाप से के साथ इनने वफा नहीं की, आपसे कैसे करेंगे। आप इस तरह के सीखने के लिए सवाल करें, इंशाअल्लाह ताला आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी में उनके जवाबात अर्ज किए जाएंगे।
हमारे साथ आज के प्रोग्राम की पहली कॉलर हमारी बहन है, रेडिंग से उनको प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम सलाम। हजूर, पहले तो मेरा आजिज़ाना सलाम आपको और आपके सारे पैनल को। जी वालेकुम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सारे मुहर्रम में माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा प्रेजेंट किया है और बहुत सारे सच्चाइयां पता लगी हैं। कल शाम को बैठी हुई देख रही थी तो थोड़ी सी कंफ्यूजन मेरे दिमाग में आ रही थी, तो प्लीज अगर आपसे हो सके तो उसका जवाब मुझे दे दीजिएगा। कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को लेके जा रहे थे यजीद के पास नेजे पे, तो आप कुरान करीम की कुछ आयात पढ़ रहे थे, वो कौन सी आयात थी? और दूसरा सवाल ये है कि ईसाई पादरी का क्या चक्कर है इसमें, क्या उसने इस्लाम कबूल किया था या नहीं किया था? मेरी बहन, मैंने पहले अर्ज किया है ना, ये आज बैटल ऑफ करबला का पार्ट वन है जी, और इसमें हमने आज टॉपिक रखा है मदीना से करबला तक। और आपका जो आपके दोनों सवाल है ना, कल के प्रोग्राम में ये हमारा आ रहा है, कल बैटल ऑफ करबला पार्ट टू है और उसमें ये इंशाल्लाह ताला सवाल आते हैं। लेकिन आज भी इंशाल्लाह ताला मैं आपको बहुत सारी खुशियां दे और अल्लाह चैनल को तरक्की दे। फिर मेरी इतनी सी प्लीज कल से मेरी कंफ्यूजन जरूर कर दे, कौन सी आयत फरमा रहे थे आप? बिल्कुल ठीक है, जरूर इसको हम टच करेंगे और जरूर इस पे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया बहन। नाज़रीन, फिर मैं आपकी खिदमत में गुजारिश करता हूँ कि आप ज़रूर सवालात करें, हम आप लोगों के लिए बैठे हैं, अहले बैत अतहार का जिक्र करने और सुनाने के लिए बैठे हैं, तो आप ज़रूर सवालात करें। लेकिन जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया है कि आज मदीना से करबला तक और वहाँ खैमे लगाने तक का आज हम जिक्र करेंगे, और आप इसी हवाले से जब सवाल करेंगे तो उससे मेरा पैनल जो है ये तो अल्हम्दुलिल्लाह बयान कर सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं। लेकिन जो लाखों की तादाद में करोड़ों लोग देख रहे हैं, वो जब एक टॉपिक पे रह के सुनते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उनको सीखने का ज़्यादा मौका मिलता है और ज़्यादा आसान अंदाज से वो सीख सकते हैं। और इसलिए गुजारिश है कि आप टॉपिक से रिलेटेड रहें और ज़रूर आप प्रोग्राम में शामिल हों। भजन किबला, आपसे मैं गुजारिश करूंगा कि आप बड़ी खूबसूरत गुफ्तगु फरमा रहे थे हज़रत इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रवानगी मदीना पाक से, तो मैं चाहूंगा कि आप उसको थोड़ा कंटिन्यू करें। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी आज की जो गुफ्तगु है उसमें हर लफ्ज़ हर कलिमा अहले बैत अतहार की बारगाह में नदराना अकीदत है और नदराना अकीदत होगा, और यकीनन हमारी तो ज़िंदगी पूरी की पूरी उन्हीं का सदका है। सैयदना इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मदीना तैयबा में जब उन्हें जवाब देते हैं और दिन के वक्त दिन गुज़रता है, फिर रात के वक्त फिर वो पैगाम भेजता है, हज़रत इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो वलीद को इस पैगाम का जवाब यूँ देते हैं उसके कासिद को कि मैं तुम्हारे पास इस वक्त नहीं आ सकता, और आपने अपने अहल अयाल को और अपने घर वालों को तैयार होने का हुक्म दिया, और फिर आपने उसी रात ये सारी मेहनत की। मेहनत क्या थी? मेहनत ये थी कि अपने वालिदा माजिदा के पास जी कॉल लेने। हम आपके पास वापस आते हैं। हमारे साथ सईद साहब डेनमार्क से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम जी, मैंने आपके दो तीन जितने भी प्रोग्राम हुए देखे, अभी थोड़ी देर पहले आप गुफ्तगू कर रहे थे कि जब इमाम हुसैन मदीने से चलने लगे तो कुछ सहाबा किराम ने उनको रोकने की कोशिश की, उनको बताया कि वो लोग वफादार नहीं है। तो मेरा सवाल ये है कि जब ये पूरा वाकया हो गया उसके बाद क्या किसी सहाबा किराम के किसी ग्रोह ने या किसी मदीने वालों के किसी ऐसे ग्रोह ने इसके बारे में कोई एक्शन, बाद में कोई एक्शन लिया? दूसरा मेरा सवाल ये है कि जब हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शहीद कर दिए गए तो किसी ने मदीने से या मदीने के जो होता है कि एक तदफीन का मामला होता है, तो क्या ये किसी ने डिमांड की कि इनकी तदफीन मदीने में होगी या जिधर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वगैरह सभी आप दफन हैं उधर ही होंगे सब कुछ?
हाँ सईद साहब, आपने माशाल्लाह बड़ी दूर से फ़ोन किया है और हम आपके सवाल को टच तो ज़रूर करेंगे, लेकिन फिर भी मैं आने वाले कॉलरों से ये अर्ज़ करता हूँ कि सईद साहब आपका बहुत शुक्रिया, लेकिन कॉलरों से मैं अर्ज़ करूँगा कि कोशिश ये करें कि टॉपिक्स के जो आज मैंने अर्ज़ किया है बार बार, मदीना से करबला तक, ये आज हम बयान करेंगे, इसमें रहें तो और ज़्यादा बेहतर होगा। बहुत शुक्रिया आप हमारे थे। तो अब जब हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु वलीद के पैगाम पर न पहुँचे दोबारा, यानी जब दोबारा उसने पैगाम भेजा, तो उससे पहले आपने अपने अहल वयाल को तैयार होने का हुक्म दिया और ख़ुद अपनी मेहनत पर लग गए। और वो मेहनत वही थी कि वालिदा माजदा हज़रत बीबी सैयदा पाक के पास हाजिर होते हैं, और फिर इसके बाद अपने भाई जान हज़रत सैयदना इमाम हुसैन की बारगाह में जाते हैं, उनसे मुलाकात होती है। और रवायात में ये भी आता है कि हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा की बारगाह में उहद शरीफ पर भी हाजिर हुए, और आखिर में फिर अपने नाना जान, सबसे आखिर में नाना जान। यहाँ से ये भी बात वाज़े हुई कि हमेशा आखिर में उसी के पास जाया जाता है जो सबसे बड़ा होता है और जिससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत होती है। जब जब आपको भी, मुझे भी अंदाज़ा है कि जब हम अपने वतन से जाते हैं तो सबसे आखिर में अपनी माँ से मिलते हैं या अपने बाप से मिलते हैं। और इसी तरह आज वो मंजर, तो कभी थोड़ा सा गौर करे इंसानियत, इंसानियत गौर करे कि मदीना तैयबा में, बहुत अच्छी बात की अल्लामा साहब ने कि मदीना तैयबा से आज अगर कोई हाजी जाने वाला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर को जब छोड़ता है, खुदा की इज्जत की कसम, मैं अपनी बात करता हूँ और मेरे अपने सारे काफिले वालों के लोग, उस वक्त हर बंदा रो रहा होता है, हर बंदे की आंखों में आंसू होते हैं। और फिर हम तो सिर्फ उस नगरी की ज़ियारत करने वाले हैं, हमने तो दीदार किया है मदीना तैयबा की गलियों का, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जालियों का, रोज़ा पाक की जालियों का, और हमने तो सिर्फ मस्जिद नबवी के मीनारों को देखा है। तो हमारे अंदर ये हालत है, फिर बताएं कि हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वो क्या शान होगी उस वक्त जबकि रोज़ा रसूल पर हाज़िर हुए और सरकार मदीना सरूर क़ल्ब सीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े होकर गुफ्तगू कर रहे हैं, हुज़ूर से बातें कर रहे हैं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातें इस तरह कर रहे हैं और इस यकीन के साथ कर रहे हैं कि पता चल रहा है कि एक नवासा अपने नाने से सारी शिकायत कर रहा है और सारे हालात की आप कॉल ले लें, फिर इंशाल्लाह बात करते हैं। हम वापस इसी बात पे आते हैं। हमारे साथ अब्दुल्ला साहब इटली से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व अलैकुम सलाम जनाब, मौलाना साहब क्या हाल है जी? दुआएं करम अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा इतना ही अर्ज है, जो कॉलर सवाल कर रहे हैं प्लीज आप उनका जवाब तो दें अगर वो टॉपिक से हट के भी हैं तो। ठीक है अब्दुल्ला साहब, शुक्रिया आपकी कॉल का। और नादरीन, मैंने अर्ज किया है कि बात आपकी ठीक है, जो सवाल कर रहे हैं उनके जवाब, कल जो हमारा टॉपिक आ रहा है वो इन्हीं सवालों से रिलेटेड है, और हर रोज़ हमारी 10 दिन की ये सीरीज़ है और आपको हर रोज़ मौका दिया जाता है कि आज ये टॉपिक है, आज ये टॉपिक है, आज इस पे हम गुफ्तगू करेंगे, आज इस बात पे हम गुफ्तगू करेंगे। तो इस मकसद ये होता है कि आप लोग मिसाल के तौर पे आज आप मदीना से करबला तक अगर इसी पे गुफ्तगू करेंगे तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा सीखने का मौका मिलेगा। अगर आज हम एक बात यहाँ से लेंगे, दूसरी फिर करबला के बाद की बात करेंगे, फिर आगे हम इस तरह अगर बेरबत बात करेंगे तो आप सीख नहीं सकते। उम्मा चैनल का मकसद है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेट किया जाए। तो हमारे साथ मोहम्मद नईम साहब एल्सबरी से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुअज्जबाना सलाम शाह साहब आपकी बारगाह में और पीर सैयद मुनव्वर हुसैन शाह साहब बुखारी की बारगाह में और उलमाए किराम को मेरा मुअज्जबाना सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सलाम व रहमतुल्लाह, बहुत शुक्रिया नईम साहब जी। मैं आपसे, मेरा क्वेश्चन ये है उलमाए किराम से कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना शरीफ से रवाना हुए तो आपकी उम्र क्या थी? ठीक, एक ये, और दूसरा ये कि जब आप रवाना हुए तो आपके साथ सादात इकराम में से कितने लोग थे, और जितने आपके जो दूसरे भाई थे हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के, जो हजरत फातिमा के अलावा जो औलाद थी उनमें से कितने भाई आपके साथ थे? बहुत खूबसूरत सवाल नईम साहब, बहुत खूबसूरत सवाल, और इस पे गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह जी जी। तो हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु,
उस वक़्त अपने नाना जान की बारगाह में, यानी बात मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि सबसे अजीम हस्ती की बारगाह में आखिर में गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातें कर रहे हैं, बातें इस अंदाज़ से कर रहे हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत इस वक्त मेरे लिए इस मदीना की ज़मीन को तंग कर रही है और मैं जा रहा हूँ। आप कब्र अनवर के साथ लिपट गए और फिर ज़ुबान हाल में जो आपने सलाम के अशार पढ़े, वो मैंने इजाज़त आपसे पहले अर्ज़ किया था कि दो तीन अशार वो मैं पढ़ना चाहता हूँ कि उस अंदाज में अपने नाना जान की खिदमत में क्या अर्ज़ करते हैं। अर्ज़ करते हैं, सलाम जद अमजद है मेरा चूमने वाले, मुझे दोष मोहब्बत पर उठा कर घूमने वाले, जरा नजरें उठा कर देख किसका नूरे आया। वो मंजर देखें जरा नाज़रीन मोहतरम, के सवार है कंधू पर और मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुल्फों से खेल रहे हैं और रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा अपने नाना की जुल्फों से खेल कर, अब देखें मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिधर मर्जी होती है उधर क़िबला होता है। आज यानी ये रुख जिधर जाए, कद नरा तक़ल्लुब वजहिक फ़िस समाए फ़लनुवल्लियन्नका क़िबलतन तरज़ाहा, के मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल में ख्वाहिश पैदा की कि मालिक कायनात ये यहूद ताना देते हैं कि क़िबला तब्दील होना चाहिए। आज नमाज के अंदर अंदर नमाज के दो रकत पढ़ चुके, फिर हुक्म आ गया कद नरा तक़ल्लुब वजहिक फ़िस समाए फ़लनुवल्लियन्नका क़िबलतन तरज़ाहा, ए हबीब जिधर तेरी मर्जी है उधर मेरा क़िबला है, जिधर रुख मुआज़ेगा उधर ही क़िबला है, तो जिधर मर्जी मुस्तफ़ा की हो उधर क़िबला होता है, यानी उधर जिधर रुख मुस्तफ़ा का हो उधर क़िबला, आज जिधर हुसैन की मर्जी है उधर रुख मुस्तफ़ा है। अब ये देखें, सलाम है जद अमजद ऐ मेरा चूमने वाले, मुझे दोषे मोहब्बत पर उठा कर घूमने वाले, जरा नजरें उठा कर देख किसका नूर आया, उठे नाना तेरे दर पर तेरा अपना हुसैन आया। और ये मंदिर कैसा होगा, मेरी मंजिल कठिन है और मुसाफिर बेनवा हूं मैं, मदद रबरे कामिल के तन्हा रह गया हूं मैं, तेरे कदमों से दुनिया अब मुझे भी दूर करती है, किसी फादर की बैत पर मुझे मजबूर करती है। अल्लाह अल्लाह, ये अल्लाह नाना और नवासा की बातें हो रही हैं और फिर ये घर वालों को तैयार किया और वो मंदिर फिर देखें कि बेटी सुगरा फातिमा सुगरा को मदीना तैयबा में कहा, बेटी आप यहाँ रहो, क्योंकि हसन मुसन्ना रदी अल्लाह बाद रवायत में है कि वो खुद बीमार थी सईदा पाक, यानी सईदा फातिमा सुगरा, और ये भी रवायत में आया है कि हज़रत हसन मुसन्ना जो उनके खावन थे, यानी हज़रत इमाम हसन के बेटे हैं और हजूर हज़रत इमाम अली मकाम के वो दामाद हैं, यानी भतीजे भी हैं और दामाद भी हैं, और वो बीमार हैं, आपने अपनी बेटी को कहा कि हसन मुसन्ना की बीमार पुरसी के लिए आप यहाँ रहो, अपनी बेटी को छोड़ा, अगर वो बीमार हैं तब भी, अगर दामाद बीमार हैं तब भी उनको छोड़ा, और छोड़ने के बाद फरमाया अब ये ज़मीन मदीना तैयबा की हमारे लिए, हमारे दिन अब काफ़ी हो चुके, यहाँ ज़िंदगी की जो बाहर हमने लूटना थी लूट चुके, अब मदीना तैयबा को छोड़ना ही पड़ेगा, अब यहाँ से जाना ही पड़ेगा। अब निकलते हुए कुरान की तिलावत की, वो आयत करीमा हज़रत इमाम अली मकाम ने जो पढ़ी, निकल हुए क्या कहा, فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين। आज मैं एक नया रंग देना चाहता हूं कुरान पाक और फुरकान हमीद जो हजरत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला उन्होंने वहां पर पढ़ा। अब देखें हजरत इमाम हुसैन कुरान पढ़ रहे हों और पूरा जहान सुन रहा हो, मदीने की हवाएं और फिदाएं सुन रही हो, और पढ़ने वाला भी नवासा रसूल हो, और वो पढ़ने वाला हो कि जिसने तन सर दोनों जुदा हैं फिर भी कुरान की तलावत नहीं छोड़ी है, तो निकलते हुए ये कुरान पाक की आया करीमा पढ़ते हुए, ये वही आया करीमा है कि जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब निकलने लगे तो आपने शहर से निकलते हुए ये आयत करीमा पढ़ी, और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने ये 27 या 28 रजब
और बाद रवायात में चार शबान भी आया है, 27 या 28 रजब को मदीना तैयबा से निकले और निकलते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की शमा रोशन करने का इरादा कर लिया। माशाल्लाह, नाज़रीन आपने खूबसूरत गुफ्तगू सुनी। अभी हमारे साथ तारिक साहब लंदन से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर, मैं आपका प्रोग्राम पिछले 4 दिन से देखता हूँ लगातार, माशाल्लाह। और सवाल तो मेरा आज कोई नहीं है, मैं बस एक बात करना चाहता हूँ। अभी कुछ 2 कॉल पहले एक डेनमार्क से कॉल आई थी, तो वो तो बहुत ही, मुझे तो लगता नहीं हम कैसे मुसलमान हैं। वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान के बारे में बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वगैरह का मजार भी वहाँ है, तो आप लोग 10 सेकंड का डिले रख के तो इसे प्लीज बंद कर दिया करें। किसी को यही नहीं समझ के वो किस हस्ती के मुतालिक बात कर रहा है, तो वो ऐसी गुस्ताखाना जुबान अगर इस्तेमाल करे, चाहे वो जानते हुए या नादानिस्ता तौर पर करे, तो उसको आपको नहीं करना चाहिए नशर। थैंक यू वेरी मच। तारक साहब, असल में मसला ये होता है कि एक तो कॉलर जो बोल रहे होते हैं, हमें नहीं पता होता उनका तालीमी मेयार जो है वो कितना होता है, और फिर मेरे ख़्याल से ख़ास करके वो जो सईद साहब थे, उनने किसी ऐसे लहजे में कोई बात नहीं की। अगर कोई ऐसा उनने उनसे बात हुई है तो वो भी शायद उनने बेअदबी के अंदाज में नहीं, बल्कि उनसे शायद ये सावन या ऐसे हो गई है। बहरहाल फिर भी हमारे कॉलर जो लाइन पे आते हैं, हम साथ साथ सिखाने की भी कोशिश करते हैं कि जब आप लाइन पे आएँ तो कोशिश किया करें एक अदब व अहतराम के दायरे में रहते हुए, क्योंकि आपको सारी दुनिया सुन रही है, और उस वक्त अदब व अहतराम के दायरे में रह के बात करेंगे, अदब व अहतराम के साथ बात करेंगे और सीखने की नीयत से आप आएंगे, एक तो देखने वाले भी राज़ी होंगे और उधर खुदा राज़ी होगा, मुस्तफ़ा करीम राज़ी होंगे, और जिनका जिक्र कर रहे हैं इमाम पाक राज़ी होंगे। हज़रत इमाम पाक जब आपसे राज़ी हो जाएंगे, आपसे मोहब्बत करने वालों से, तो मेरे आका का फरमान है कि ऐ मौला, जो हुसैन से मोहब्बत करते हैं उनसे तू भी मोहब्बत कर, अल्लाह करीम भी उनसे मोहब्बत करता है, और फिर उनको जन्नत का हकदार भी करार दिया जाता है। हमारे साथ मोहम्मद सादिक साहब डार्लिंगटन से हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। वालेकुम सलाम जनाब, तमाम हजरात को बहुत सलाम हो। वालेकुम सलाम। मेरे 2-3 छोटे छोटे सवाल हैं जो आज के मौजू से रिलेटेड है, कम्प्लीटली इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है। पहला सवाल है कि जब आप हजरत काफ़ा लेके चले मदीना मुनव्वरा से, आपके साथ कितने आले रसूल, आले बैत और बीवियां थी और सहाबा इकराम थे? ठीक, नंबर 1। नंबर 2, जब आप मक्का मुकर्रमा में पहुंचे तो जो वहां पर हुक्मरान थे और बहुत सहाबी थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उन्होंने आपको कोई तजवीज दी, कोई किसी किस्म की तजवीज दी कि आप जाएं या ना जाएं? ठीक, नंबर 2। और तीसरा सवाल, जब आप कूफा में पहुंचे तो वहां पर आपको कैसा रिसेप्शन मिला पहले, और आपने कब नोट किया कि ये लोग तब्दील हो रहे हैं कूफे वाले? तीसरा सवाल जरा फिर दोहराएंगे प्लीज। जब आप कूफा में पहुंचे, वहां पर पहुंच के जब आपने कब तो नोटिस किया कि वहां कूफे के लोग तब्दील हो, चेंज हो रहे हैं? ठीक, कितनी देर के बाद आपको ये महसूस हुआ कि वहाँ के लोग चेंज हो रहे हैं, बदल रहे हैं? ठीक है, बड़ी मेहरबानी सादिक साहब, आपके खूबसूरत जो सवालात हैं और इन पे रोशनी डालते हैं, बड़ी मेहरबानी, सबको बहुत सलाम, बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। और आपका जो पहला सवाल है, ये तो नईम साहब का सवाल था एल्जबरी से, और उनके सवाल के साथ ये मिलता जुलता है, और मैं अल्लामा मिसबाही साहब की खिदमत में गुजारिश करूँगा। हजरत, आप ये ज़रा फरमाएं कि जब इमाम पाक मदीना पाक से चले तो आपके साथ सादात अहले बैत अतहार के कितने लोग थे, और सादात कितने थे, सहाबा कितने थे, आप ज़रा इस पे थोड़ी रोशनी डालें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अभी नाम तो इसके बाद में ज़िक्र करते हैं, अगर आप फरमाते हैं तो मैं ये ज़िक्र कर दूं कि हज़रत इमाम अली मकाम जब उधर जा रहे थे तो आपको किन लोगों ने ये मशवरा दिया कि आप इस तरफ न जाएं और आप रुक जाएं? बिल्कुल, चूँकि वो
उससे रिलेटेड इस वजह से है कि हज़रत इमाम आली मकाम को किसी ने साथ क्यों नहीं दिया, वो बारह उसका सवाल कर रहे हैं। बिल्कुल ये सवाल आया, फिर उसके बारे में हम लोग उसका जवाब देते हैं। हज़रत इमाम आली मकाम रदी अल्लाह ताला अन्हो ने जब मदीना से निकलने का मंसूबा बनाया तो आपने इस आयत की सबसे पहले तिलावत फरमाई कि फ़खरज मिनहा खाइफ़न यतरक़बु क़ाल रब्बे नज़ीनी मिनल क़ौमि ज़ालिमीन। ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से जब मदियन की जानिब रवानगी फरमा रहे थे उस वक्त आपने ये आयत पढ़ी थी, और आप मदीना शरीफ से मक्का की तरफ जा रहे हैं तो आपने उसी आयत की तिलावत फरमाई। गोया कि रसूल अकरम अलैहि सलातो तस्लीम मक्का से काफिरों की वजह से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए थे, और आज हज़रत इमाम हुसैन मुसलमानों के फिस्क की वजह से मदीना को छोड़ के मक्का की तरफ जा रहे हैं। उधर निकालने वाले अगर काफिर थे तो इधर हज़रत इमाम हुसैन को दयार रसूल छोड़ने पर मजबूर करने वाले फासिक लोग हैं। हज़रत इसी बात पे वापस आते हैं, हमारे साथ है डेनमार्क से सईद साहब, दोबारा प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम जी, मेरे तारक भाई ने थोड़ा सा फोन किया, उनको दुख हुआ थोड़ी सा मेरी बात से। मैं ये बात करने के लिए दोबारा मैंने फोन किया कि मैं माफी चाहता हूँ अगर किसी का मेरी वजह से दिल दुखा है। मेरा नाउज़ु बिल्लाह तौबा सफा तौबा, कभी भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताही का कोई इरादा नहीं था। मैं थोड़ा जल्दी में था, एक मिनट में जल्दी जल्दी अपना सवाल मुकम्मल करना चाहता था। मैं समझ गया था, और इसीलिए जो मेरे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वगैरह इसलिए जल्दी में इसलिए बोल दिया कि मेरा मकसद था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो दूसरे सहाबा इकराम तदफीन है उनका कहने का मकसद था। फिर भी अगर मुझसे कोई गुस्ताही होगी हो तो आप उलमा से भी दरख्वास्त है कि मेरे लिए दुआएं मांगो। अल्लाह करीम आपको जज़ाए खैर अता फरमाए, अल्लाह करीम आपको खुश रखे, और ये आपकी बहुत बड़ी बढ़ाई है कि आपने दोबारा उसी वक्त लाइन पे आके बात ये की है। ये इंसान की इसी में बढ़ाई होती है, और ऐसी कोई बात नहीं है। और मैंने तो वैसे भी आपकी कॉल से पहले वो बात जो है वो क्लियर कर दी थी। बहरहाल आपकी मैं समझता हूँ ये इसमें बढ़ाई है, अल्हम्दुलिल्लाह। जी हज़रत आप फरमा रहे थे जी, तो आपने यह तिलावत फरमाई तो उसका तर्जुमा यह है कि बस आप निकले वहाँ से डरते हुए, अपनी गिरफ्तारी का इंतज़ार करते हुए, अर्ज़ की कि मेरे रब बचा ले मुझे जुल्म सितम करने वालों से। तो जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो अल्फाज दोहराए थे वही अल्फाज हज़रत इमाम आली मकाम दोहरा करके मदीना शरीफ को छोड़ करके मक्का की तरफ जा रहे हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा वो मक्का से मदीना को वापस आ रहे थे। रास्ते में हज़रत इमाम हुसैन और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से उनकी मुलाकात हुई तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने हज़रत इमाम हुसैन से फरमाया कि ला तुफर्रिका जमाअतल मुस्लिमीन। इब्न खुलदून ने इसको रिवायत किया सफ़ा नंबर 23 के ऊपर कि आप मुसलमानों की जमात में तफरीक न डालें। और हाफिज इबन कसीर ने ये इब्न उमर के अल्फाज नकल किए हैं, फ़क़ाल लहुमा इब्न उमर इत्तक़ियल्लाह वला तुफर्रिका बैन जमाअतिल मुस्लिमीन, अल्लाह का खौफ कीजिए और मुसलमानों की जमात में तफरीक न डालिए। तो ये हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो का ये आपको मशवरा था कि अगर आप यानी अजीमत और रुखसत, इस्लाम में दो कानून हैं कि अगर कोई आदमी जालिम हुक्मरान अगर जबरन लोगों को मजबूर बना रहा हो तो ऐसी सूरत में हुकूमत में मातहत रहने वालों को दो ऑप्शन इस्लाम की तरफ से दिए जाते हैं, या तो वो रुखसत पर अमल करें या अजीमत पर अमल करें। तो रुखसत पर अमल का मतलब ये होता है कि वक्ती तौर पर जालिम की बात को मान लें और दिल से उसकी नफ़रत करते रहें, और अजीमत का मतलब ये होता है कि जालिम व जाबिर के सामने भी हक बात को बुलंद करे। और हुजूर अकरम अलैहि सलातो तस्लीम ने उसको सबसे बड़ा जिहाद करार दिया है कि जालिम व जाबिर के सामने हक बात बोली जाए। बेशक हज़रत आपके पास इसी बात पे वापस आते हैं। हमारे साथ हमारे रेगुलर कॉलर, खूबसूरत कॉलर हैं, अब्दुल हन्नान साहब ग्लासगो से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। अस्सलाम वालेकुम हज़रत साहब, तमाम उलेमा-ए-किराम को और आपको
دل کی اتھا گہرائیوں سے بہت بہت سلام اور دعا. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضور میرا سب سے پہلے آپ کو, صرف میں آپ کے دو منٹ لوں گا, میں آپ کو سب سے پہلے ایک مودبانہ اور عاجزانہ, ایک ادنا سی اور ناقص سی ایک رائے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ پلیز خدارا خدارا حضور آپ کسی نیکسٹ اور طبقے کی یا لوگوں کے متعلق کی کالز جب لیتے ہیں تو ان کو اتنی امپورٹنس دیے بغیر آپ اپنے جو آپ کے ہر دل عزیز اور آپ کے فالوور ہیں آپ ان کے دل کو زیادہ مد نظر رکھا کریں, کیوں کہ وہ پنجابی کی شاہ صاحب بھی اور آپ بھی جانتے ہوں گے, وہ بات ہے کہ جنہاں دلان تے موراں لگ گئیاں نے وہ دل کدی نہیں پرت سکتے. اے قرآن پاک دی آیت بھی ہے, فی قلوبہم مرضن. ٹھیک ہے سر, تو شاہ صاحب میرا بس چھوٹا سا کوشچن یہی ہے کہ جب حضرت امام علی مقام مدینہ پاک سے چلے تھے تو وہ پیچھے سادات کی کچھ خواتین کو چھوڑ کے مدینے میں آئے تھے یا کہ کمپلیٹ کے کمپلیٹ ہی کنبا سارے کا سارا ساتھ ہی لے کے چلے تھے؟ ذرا پھر ایک بار دہرائیے. حضرت صاحب میرا کوشچن یہ ہے کہ وہ جب مدینہ پاک سے رخصت ہوئے تھے تو پیچھے کچھ سادات کی خواتین یا کوئی کسی کو وہ گھر میں فیملی میں کسی ایک دو فیملی ممبر کو چھوڑ کے آئے تھے یا کہ سارے کا سارا کنبا ساتھ ہی لے کے وہ مکہ پاک کی طرف روانہ ہوئے تھے؟ خوبصورت سوال عبدالحنان صاحب آپ کا, اس پہ بات کرتے ہیں. اچھا حضرت صاحب, باقی آخر میں میرا تمام علماء آپ کو, اما چینل کے تمام مینجمنٹ کے افراد کو دل کی اتھا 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 گہرائیوں سے آپ کے مال جان اولاد میں برکت ڈالے. میں نے آپ سے اگین دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو بھی شاید اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ آپ قوم کی کتنی ہی زیادہ خدمت کر رہے ہیں. اللہ کریم آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ دعائیں دینے کا, اور بہت مہربانی, بہت شکریہ. جی الحمد صاحب آپ فرما رہے تھے. ہاں تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امام حسین کو رخصت پر عمل کرنے کے بارے میں کہا کہ رخصت یہی ہے کہ اگرچہ وہ ماننے کے قابل نہیں ہے لیکن ہم حکومت کے قانون کے آگے مجبور ہیں کہ اگر ایسا نہیں کریں گے تو ہم پر ظلم ہوگا. تو شریعت نے دو آپشن دیے ہیں, یا تو رخصت پر عمل کر لو تو اسلام آپ کو معاف رکھے گا, اور عزیمت پر اگر آپ عمل کریں گے تو آپ کو بہت ثواب ملے گا, چونکہ حضور پاک کا فرمان ہے کہ ظالم کے سامنے حق بات بولنا یہ جہاد اکبر ہے. تو حضرت امام علی مقام نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر میں رخصت پر عمل کروں گا تو در حقیقت ابھی تو عمل ہو جائے گا اور اس کا تو فائدہ ہمیں مل جائے گا, لیکن آنے والے زمانے میں اگر لوگ اس رخصت کا ناجائز فائدہ اٹھا لیں تو اگر ان کے لیے یہ دلیل بن جائے گی کہ حضرت امام علی مقام نے فاسق کو از روئے امام کے تسلیم کیا, اس کے ہاتھ پر بیعت کی, اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ کے اوپر رکھا, تو یہ ساری چیزیں آنے والی نسل کے لیے دلیل بن سکتی تھی اور وہ اس دلیل کو مس یوز کر سکتے تھے. اس وجہ سے حضرت امام علی مقام نے رخصت پر نہیں بلکہ عزیمت پر عمل فرمایا اور کہا کہ نہیں, میں جہاد اکبر کروں گا, جہاد اصغر مجھے نہیں کرنا ہے کہ میں عزیمت پر عمل کر کے ہی رہوں گا. اس لیے حضرت امام علی مقام نے حضرت عبداللہ بن عمر کی اس بات کو تسلیم نہ کیا. اب دوسری بات حضرت عبداللہ بن زبیر کی ہے کہ حضرت عبداللہ بن زبیر نے مکہ میں 2000 آدمیوں سے بیعت کر لی تھی لڑائی کے اوپر کہ اگر یزید کے ساتھ میں لڑنا پڑے گا تو آپ ہمارا ساتھ دیں گے. 2000 آدمیوں نے حضرت عبداللہ بن زبیر کے ہاتھوں پر اس پر بیعت کی تھی کہ اگر اس کا لشکر آئے گا تو ہم آپ کے لیے اور امام اعلی مقام کے تحفظ کے لیے لڑیں گے, مگر انہوں نے کہا کہ وہ یہاں آئے گا تو لڑیں گے. تو یہاں اس سے واضح ہو گیا کہ مکہ میں اتنے آدمی ہو گئے تھے کہ حضرت امام علی مقام کو وہاں سپورٹ مل گیا تھا, اور یہی وجہ ہے کہ مدینہ سے تو نکل آئے لیکن مکہ شریف میں آپ 3 مہینے سے زائد رکے اور کوئی پرابلم نہیں آیا. حضرت بہت خوبصورت گفتگو آپ فرما رہے ہیں, اسی پہ واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ خلیل صاحب نیلسن سے پروگرام میں شامل ہو رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام حضور, آپ کا خادم خلیل عرض کر رہا ہوں نیلسن سے. جی خلیل صاحب,
जी सर, हजरत बात ये करनी थी कि ये जो लोग, मुझसे पहले भाई ने भी ये मेंशन किया कि जो लोग कॉल करते हैं और इस तरह, तो इनको ये कॉल भूल जाता है कि आप माशाल्लाह दो दो हजरत सैयद दादे यहाँ मौजूद हैं, तो इनको वो आप सुसलम की हदीस भूल जाती है कि मेरी आल औलाद की इज्जत करो मुत्तकी होने के लिहाज से, और अगर गुनाहगार हो तो मेरी आल औलाद होने की वजह से फिर भी इज्जत करो। तो ये आप सारे कॉलर को ये ख्याल रखना चाहिए कि हमारे दरमियान दो सैयदादे, एक एक नहीं दो दो मौजूद हैं माशाल्लाह से, तीन सैयदादे हैं आज अल्हम्दुलिल्लाह जी। और दूसरी बात ये कि जी आज तीन, बिल्कुल तीन मौजूद है, मैं सॉरी भूल गया वो लास्ट वन, क्यों आपके ज्यादा करीब है हम लोग आप, तो ये चीज भी एक तो याद रखनी चाहिए। दूसरा हजरत एक छोटी सी बात पूछी थी, मुझे पता है कि आपके टॉपिक से रिलेटेड नहीं है लेकिन एक मसला है छोटा सा, और जब आपको टाइम मिले, अगर ना मिले तो कोई मसला नहीं है, अगर टाइम मिले तो बातों बातों में ये बात भी इरशाद फरमा दीजिएगा। जरूर फरमाए जी। वो ये कि जैसे आप खुद हजरत आले रसूल में से हैं, तो आपके तो ज़कात और सदका तो है नहीं, तो खुम्स के बारे में क्या है कि क्योंकि गरीब सैयद भी गुजारे, उनमें गुरबा भी हैं सैयद दादे हुए, तो खुम्स के बारे में क्या आजकल के दौर में मसला होगा कि क्या हम दे सकते हैं अपने कारोबार का पांचवा हिस्सा उन्हें, जो कि जायज है, या आजकल के दौर में ये मनसूख है, या क्या, इसके बारे में बातों बातों में अगर जिक्र आ जाए तो ये प्लीज कर दीजिएगा। और जो जी, और जो आखिरी बात मैं कहना चाहता था कि यजीद जो था, चूंकि बुखारी साहब ने एक प्रोग्राम में फरमाया था कि हजरत हसन की औलादों में से एक का नाम यजीद था उनके बेटे का, तो क्या ऐसा है कोई चांस कि यजीद खिलाफत मिलने से पहले इतना बुरा नहीं था, क्योंकि ये नाम साबित कर रहा है और हजरत अमीर मुआविया की खिलाफत देना ये साबित करता है कि शायद वो इतना बुरा इंसान इस वाक्य से पहले ना हो, या खिलाफत से पहले इतना बुरा इंसान ना हो जितना वो बाद में हो गया, तो इस पे थोड़ा रोशनी डाल दें तो बड़ी मेहरबानी। खलील साहब जरूर जरूर इंशाल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे, लेकिन अर्ज यह है कि ये माशाल्लाह आपने जो सवाल किया है पहले कई बार आया है, इस पर गुफ्तगू भी माशाल्लाह सहर हासिल गुफ्तगू हुई है, लेकिन आज भी हम कोशिश करेंगे इस पर भी आप हम ज़रूर बात कर सकें। बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकुमुल्लाह जी हज़रत। और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया जो आपके सोतीले भाई थे, उन्होंने भी आपको कूफा जाने से मना किया और बइसरार आपको रोका, मगर हज़रत इमाम हुसैन ने इनकार किया क्योंकि दर्जे शहादत पर फाइज होना मुकद्दर हो चुका था, मतलब कि हुज़ूर पाक की जो बशारत थी उसके हिसाब से। लेकिन यहाँ ये बताया गया हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया जो आपके सोतीले भाई थे, उन्होंने भी आपको मना किया कि आप न जाएं, और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने भी आपको रोका। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने लोगों को बुला करके बैअत इसीलिए की थी कि हज़रत इमाम आली मकाम को तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सके और आपको इत्मीनान हो जाए कि मक्का में आपके लिए कोई ख़तरा नहीं है, अगर आप यहाँ रह जाएंगे तो यजीदी लश्कर से मुकाबला करने के लिए हम लोगों ने फ़ौज को तैयार कर लिया है। तो ये हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने भी आपको तसल्ली दे दी, और उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का एक दूसरा कौल भी आपके लिए है कि आपने हज़रत इमाम आली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को इस सिलसिले में रोका और मना किया। तो ये सारी रिवायतें इस बात की दलील हैं। फरसदुक शायर ने भी खुद हज़रत इमाम आली मकाम से यही कहा कि आप जिनकी तरफ जा रहे हैं उनके ऊपर एतमाद न कीजिए, उनकी तलवारें ये तो बनी उमैया के साथ में हैं और सिर्फ वो बज़ाहिर अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। तो जहाँ तक लोगों से हो सकता था, तमाम सहाबाए किराम ने फर्दन फर्दन हज़रत इमाम आली मकाम से मशवरा किया और उनको मना किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास को जो बहुत करीब हैं अहले बैत में, तो यजीद ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ख़त लिखा, इब्ने कसीर ने लिखा है कि यजीद ने ख़त लिखा कि आप इमाम हुसैन को खुरूज करने से रोकिए, अगर वो खुरूज करेंगे तो कराबत का रिश्ता टूट जाएगा, यानी फिर मैं कराबत का लिहाज नहीं करूंगा अगर वो ऐसा करेंगे। ये खत यजीद ने हज़रत इब्ने अब्बास को लिखा, बिदाय निहा के अंदर इसका जिक्र मौजूद है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसका जवाब यजीद को दिया उस खत का कि हुसैन का खुरूज ऐसे काम के लिए न होगा जिसे तुम नापसंद करते हो, मैं उन्हें ऐसे काम की नसीहत करता हूँ जिससे उल्फत कायम रहे और इंतकाम की आग भी बुझी रहे। यह हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने यजीद को जवाब दिया, और हज़रत इमाम हुसैन को भी उन्होंने बुलाया और हज़रत इमाम हुसैन के साथ भी उन्होंने लंबी गुफ्तगू की, और उसके बाद में फरमा कि इमाम इराक मत जाओ
और ये हज के अय्याम अगर जाना चाहते हैं तो हज के अय्याम ख़त्म हो जाने दो, और उसके बाद आप अगर जाना चाहते हो तो जाइए, और उससे पहले अगर बन सके तो आप इस सिलसिले में और भी गौर फरमा लें ताकि हालात नासाजगार ना हो सकें। ये सब अहले बैत से ताल्लुक़ रखने वाले उन सब ने समझाया, लेकिन उसके बावजूद भी हज़रत इमाम आली मकाम न माने, और इमाम आली मकाम ने तसल्ली इससे दी है कि अहले इराक ने हम बैत की है, मुस्लिम बिन अकील को हमने भेज दिया है, उनका भी ख़त आ गया है, लिहाजा वो हमें बतौर मेहमान बुला रहे हैं और हर्ज कुछ भी नहीं है, इस वजह से हम बतौर मेहमान वहाँ जा रहे हैं। तो यहाँ ये मसला बिल्कुल वाज़ह हो गया कि जंग की नीयत से इमाम आली मकाम का सफ़र नहीं था, बल्कि बतौर मेहमान बुलाया गया, उस नीयत से इमाम आली मकाम का सफ़र था। माशाल्लाह, खूबसूरत गुफ्तगू नाज़रीन आपने अल्लामा मिसबाही साहब से सुनी। हमारे साथ लंदन से मिसेस खान प्रोग्राम में शामिल हो रही हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, और मेरी तरफ से आपके पैनल में मौजूद तमाम उलमाए किराम को बहुत बहुत सलाम अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मेरा सबसे पहले मेरा क्वेश्चन ये है कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ जो उनके काफिले में सादात में से और उनकी आल औलाद में से जो खवातीन उनके साथ गई थी और जो बच्चे उनके साथ गए थे, उनका ये मदीना से कूफा तक का सफर कितने दिन का था, और उनका ये सफर में जो उनके सारों उन लोगों ने किस तरीके से मैनेज किया था, रिहाइश क़याम और दुआ, इस सिलसिले में थोड़ी इंफॉर्मेशन दे दें। और हेलो, जी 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 जी, आपकी आवाज आ रही है। आपके प्रोग्राम को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करना था क्योंकि इसकी वजह से इतनी सारी इंफॉर्मेशन हम आपके कह सकते हैं कि बड़ों को बच्चों को बहुत इंफॉर्मेशन मिल रही है, और प्लीज इन तमाम प्रोग्राम्स को दिन के टाइम जब भी वक्त लगता है इनको रिपीट या रिकास्ट में जरूर कीजिएगा, कुछ ना कुछ मिस हो जाता है। तो बहरहाल ये बहुत अच्छा सिलसिला आपने जारी किया, दिल की अता गहराइयों से आप लोगों को अप्रिशिएट करती हूँ, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया बहन, बहुत शुक्रिया, और आपका सवाल भी खूबसूरत है, इंशाल्लाह ताला इसको हम अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और नाज़रीन अभी प्रोग्राम में छोटी सी ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह ताला दोबारा आपके सवालों के जवाब के साथ दोबारा मिलते हैं। मौला अली का प्यारा कर्बल को जा रहा है, नूरे नजर नबी का पास जा रहा है, मौला अली का प्यारा कर्बल को जा रहा है, नूरे नजर नबी का पास जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में प्रोग्राम ट्रुथ बिहाइंड दी कर्बला के साथ सैयद सजाद हुसैन बुखारी हाज़िर खिदमत है। और अभी डायरेक्टली मैं जनाब हज़रत अल्लामा क़ारी वाजिद साहब के पास जाऊंगा, और क़ारी साहब क़िबला आपसे मैं गुजारिश करता हूं कि मोहम्मद नईम साहब एल्सबरी से पूछते हैं कि इमाम पाक जब मदीना पाक से रवाना हुए तो उस वक्त आपकी उम्र मुबारक कितनी थी और कब मदीना पाक से आप रवाना हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीना अतर से इमाम आली मकाम तकरीबन 27 या 28 रजब को रवाना हुए, और उम्र शरीफ उस वक्त आपकी 56 साल थी, और आप 3 शाबान को मक्का मुकर्रमा पहुँचते हैं, और आपने फिर वहाँ आपका इस्तकबाल होता है, और आप तकरीबन ज़िलहज की 3 या 8 तारीख तक मक्का मुकर्रमा में तशरीफ़ फरमा होते हैं, और उसके बाद फिर आप कूफा की तरफ रवाना होते हैं। दरमियान में बहुत सारे लोगों से आपसी मुलाकात होती है, और जैसे सवाल आया है आपकी 2 बीवियाँ भी साथ थीं और आपके बेटे भी साथ थे, अली अकबर 22 साल उनकी उम्र तकरीबन उम्र थी, और मासूम अली असगर भी आपके साथ थे, और इस तरह टोटल जो काफिला 72 तन पे
वो था वो उसमें, तो वो आप 3 ज़िलहज को या 8 ज़िलहज को कूफा की तरफ रवाना होते हैं, तो 7 तारीख को पानी बंद होता है, 2 तारीख को आप पहुंचते हैं 2 मुहर्रम अल हराम को करबला में, और फिर 7 तारीख को पानी बंद होता है, फिर इसके दरमियान 10 मुहर्रम का ये अलगनाक वाक़ पेश आता है और इसमें कुर्बानियाँ होती हैं, और ये तो गोया मदीना आतर से आप रजब की 27-28 को चलते हैं और ये मक्का शरीफ में जो रहायश वक्त है उसको पा के ये आप तकरीबन 10 मुहर्रम का ये दरमियान में ये होता है। माशाल्लाह। नाज़रीन आपने खूबसूरत जवाब सुना जनाब कारी वाजिद साहब की मिला से। हज़रत शाह साहब आपकी खिदमत में गुजारिश है कि जिस वक्त हज़रत इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आप मदीना पाक से रवाना हुए हैं, तो उस वक्त मौलाए कायनात हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी दूसरी औलाद ने कोई आपको मशवरा दिया जाने का या ना जाने का, ये भी नईम साहब एल्जबरी से पूछते हैं। जब इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना शरीफ से रवाना हुए तो उस वक्त भी आपको जिस तरह के पहले अल्लामा मिसबाही साहब ने जिक्र किया है कि आपकी जो दूसरे भाई थे यानी हज़रत अली की गैर फातिमी औलाद में से हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया, उन्होंने आपको मशवरा दिया कि आप रुख्सत पर अमल करें, अजीमत पर अमल मत करें और रुक जाएं, लेकिन आपने चूँकि हुरमत मदीना के पेश नज़र देखें हमारे मकाम को पता था बिल आखिर उन पर यह वक्त आना है, तो उन्होंने हुरमत मदीना के पेश नज़र कि मेरे खून से मदीना पाक की हुरमत पामाल ना हो, इसलिए आपने मदीना शरीफ को छोड़ा और फिर मक्का शरीफ में यही वाक़या पेश आया। जब आप मक्का शरीफ में जलवा अफरोज़ होते हैं तो कसीर तादाद में सहाबा आपके पास हाज़िर होते हैं जिनमें बड़े बड़े अजिल्ला सहाबा हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर, और हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर के यहाँ ही आप क्या फरमाते हैं जब आपके पास आते हैं तो आप फरमाते हैं कि इमाम अली मकाम आप खलीफा बनने के ज़्यादा मुस्तहिक हैं, हम यजीद की खिलाफत को नहीं मानते तो हम आपको खलीफा बनाते हैं, तो इमाम अली मकाम फरमाते हैं कि मुझे खिलाफत का कोई लालच नहीं है और ना ही मैं खिलाफत के लिए निकला हूँ। तो आप जितना अरसा मक्का शरीफ में मुकीम रहे उन्हीं के पास मुकीम रहे, इसके अलावा बाकी सहाबा हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास और दीगर सहाबा किराम ने भी आपको रोकने की कोशिश की। हज़रत शाह साहब इसी बात पर हम वापस आते हैं। हमारे साथ मिसिज़ रहमान लंदन से प्रोग्राम में शामिल हो रही हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम शाह साहब, आपका प्रोग्राम इतना ज़बरदस्त है, हम लोग 7 दिन से कंटिन्यूस देख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। पहले दिन मैंने शिकायत की थी कि म्यूजिक इतना मतलब कि इतनी ज़बरदस्त बैठक है, लेकिन वो म्यूजिक से कंटिन्यूसली ना, मैंने टेक्स्ट भी भेजा था और कहा था प्लीज म्यूजिक वो जो पीछे नशीद उसको, और आज भी अभी है म्यूजिक पीछे बहुत तेज है, मैं भी कभी 826 चैनल पे जाती हूँ फिर वापस आती हूँ कि आपकी बातें मददगार लग रही हैं उधर इमाम का, क्योंकि म्यूजिक के साथ ना इतना दिमाग थक जाता है तो आप यकीन करेंगे कंसंट्रेट नहीं होता। मैं ठीक है हम इस पे, और फिर मैंने फिर दो दिन नोटिस किया कि और लोगों ने भी कंप्लेन किया, मैंने तो पहले दिन ही टेक्स्ट भी भेजा था और इनसे रिक्वेस्ट बच्चों से की थी कि बेटा प्लीज अल्लाह के लिए ना इसको जरा जी। हेलो, शायद आपकी लाइन ड्रॉप हो गई है। मैं माजर चाहता हूँ बहन जो आपने बात की है, और इंशाल्लाह ताला हम अभी मैनेजमेंट से बात करेंगे कि ये जो है ना पीछे मनकबत चल रही है उसको, हाँ वो मैनेजमेंट भी सुन रही होगी और इंशाल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि उसको आपकी शिकायत दूर हो जाए। जी हज़रत आप फरमा जी। शाह साहब क़िबला, मैं अर्ज़ कर रहा था कि इमाम अली मकाम को सहाबाए किराम ने मक्का शरीफ में भी रोका, जिनमें हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर और हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा जैसे जलील कदर सहाबा भी शामिल हैं, और उन्होंने भी आपको यही मशवरा दिया, लेकिन उस वक्त जो इमाम ने इरशाद फरमाया वो काबिल गौर है। आपने फरमाया कि मैंने अपने वालिद माजिद से सुना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मक्का शरीफ में एक बकरी ज़िबा की जाएगी और उसकी उससे खाना काबा की बेहरमती होगी और मैं वो बकरी नहीं बनना चाहता, यानी आपको मालूम था कि आपकी शहादत, और उसके अलावा ये भी तवारीख ने लिखा है कि यजीद ने इमाम अली मकाम को कत्ल करने के लिए हाजियों के भेस में
सैकड़ों आदमियों को खंजर दे के भेजा था कि जहाँ कहीं भी इमाम मिल जाए, अगर वो तवाफ़ करते हुए मिल जाए तो वहाँ उनको शहीद कर दिया जाए, अगर सही करते हुए मिल जाए तो वहाँ शहीद कर दिया जाए, यानी इमाम अली मकाम को ऐसे गुमनाम तौर से आपको शहीद कर दिया जाए ताकि उनका कातिल भी सामने ना आए। तो इमाम अली मकाम को पता था कि उनको उनके कत्ल के मंसूबे तैयार हो चुके हैं, लेकिन इमाम ने यह ज़रूरी समझा कि शहीद तो मैंने होना है, ये बात तो अज़ल से तय है, लेकिन मैं अपने कातिल को दुनिया के सामने नंगा करके जाऊँगा, लोगों को पता चलेगा कि कौन है जो इस अजीम घर की और नबी करीम अलैहिस्सलाम के गुलशन को उजाड़ने वाला है, वो कौन खबीस और कौन बातिन शख्स है। इमाम अली मकाम ने इस बात को जाहिर करना चाहा, तो इसलिए आपको मशवरे बेशुमार मिले, लेकिन चूंकि उनकी रगों में अली का खून था, फातिमा का खून था, सरकार की नस्ल से थे, इसलिए उन्होंने जाना था और उन्हें को और दूसरी बात अलावा मिसबाही साहब भी पहले अर्ज कर रहे थे कि सहाबाए कराम क्यों नहीं निकले, एक वजह तो यह थी कि वो रुख्सत पे अमल कर रहे थे, दूसरी वजह यह थी कि सहाबाए कराम को मालूम था कि हुसैन वो है कि जो हक की पहचान है, हुसैन वो है, चूंकि नबी करीम अलैहिस्सलाम अगर आप वाकई मुबाहला पे गौर फरमाएं तो जब नसारा के साथ मुबाहला का मौका आता है तो सरकार इन पांचों को साथ लेकर चलते हैं ये बतलाने के लिए कि जिधर ये पांच हैं उधर हक है, और उन पांचों में से अब आखिरी फर्द उस पंजतन पाक के कबीले का आखिरी फर्द बचा था वो हुसैन था। तो सहाबा इकराम को मालूम था कि हम निकल गए तो हक वाज़े नहीं होगा, जब तक हुसैन नहीं निकलेंगे लोगों को पता नहीं चलेगा कि हक किस तरफ है। माशाल्लाह, हम इसी पे वापस आते हैं। हमारे साथ हुसैन साहब बर्मिंघम से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जनाब अली, पहले तो मैं माजर चाहता हूँ कि अली रजा शाह साहब को मैंने डिस्टर्ब किया, बहुत अच्छी बातें वो फरमा रहे थे। जनाब अली, दूसरा ये है कि मेरा ताल्लुक भी अहले सुन्नत से है और मैं आपका कल भी प्रोग्राम देखा है और आज भी देखा है, और मैंने पहले दो दफा हजरत अल्लामा यूनुस मिसवाई साहब से दो तीन दफा सुना है कि सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम का बैत करना या ना करना वगैरह। ठीक, मैं इंतहाई संजीदगी से और इखलास से मैं एक बात पूछना चाहता हूँ बतौर अहले सुन्नत होने के, और वो ये है कि बेशक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बहुत बड़ी कुर्बानी है, लेकिन साथ ये भी है ना कि बुखारी शरीफ में किताबुल फितन में लिखा है जब करबला हो चुकी तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी फैमिली को कहते हैं कि यजीद की बैत नहीं तोड़ना, और उसी के नीचे इमाम इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह फतुल बारी में किताबुल फितन की जिल्द नंबर 13 के नीचे वही वो लिखते हैं। कौन से अभी कहते हैं? हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु। ठीक, और इमाम इब्ने हजर अस्कलानी इसी हदीस के तहत नीचे लिखते हैं हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर इमाम इब्ने हजर अस्कलानी फतुल बारी के किताबुल फितन के नीचे लिखते हैं कि हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके कौल है कि इन दीना इन दीला रखीस, कि आज मेरा दीन सस्ता हो गया है, इन्ना जाका ले जाका, क्योंकि उन्होंने 1,00,000 दिरहम लिया था हजरत माविया इब्ने अबी सुफयान रजी अल्लाह अन्हु से यजीद का बैत करने का। तो वो खुद हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर फरमाते हैं कि ये जो लाख मैंने दिरहम लिया है ये मेरा दीन सस्ता हो गया है, ये इमाम इब्ने हजर अस्कलानी ने लिखा है। बेशक सहाबा इकराम को बहुत बड़ा मकाम है, लेकिन आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी तब उजागर होगी कि जब बाकियों का भी पता चलेगा कि इमाम हुसैन ने किस तरह दीन बचाया और बाकियों ने किस तरह नहीं, उसके बारे में मैदान जंग में नहीं उतरे। ठीक है, बहुत शुक्रिया हुसैन साहब, इस पे इंशाल्लाह ताला हम बात करते हैं। वैसे आपका सवाल जो है ये तो हमारे आखिरी प्रोग्राम में ये सवाल जो है ये उस टॉपिक से रिलेटेड है, लेकिन इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इसको आज प्रोग्राम में शामिल कर सकें। बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकुमुल्लाह। जी जी हुज़ूर, मैं अर्ज़ कर रहा था कि इमाम अली मकाम चूँकि जिस घराने से ताल्लुक़ रखते थे और फिर आपको ये भी एहसास था कि सरकार ने तहफ़्फ़ुज़ दीन की ज़िम्मेदारी हमारे सुपुर्द की है, वो जो सरकार की हदीस सरकार ने शायद फरमाया इन्नी तरक्तु फीकुम सकलैन, सहाबा किराम के कसीर मजमा से खिताब किया कि मैं तुम्हें दो भारी चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, किताबुल्लाह व इत्रती, एक अल्लाह की किताब है, एक मेरी अहले बैत है। तो आपको मालूम था कि दीन का तहफ़्फ़ुज़
नाना जान ने हमारे ज़िम्मे लगाया है और जो हमारे लिए सजदे तवील किए हैं, हमें उसका हक अदा करना है। इसलिए आप तमाम उन मशवरों को कबूल करने के बावजूद भी तमाम उन मशवरों को सुनने के बावजूद भी रुख्सत पर नहीं बल्कि अजीमत पर अमल किया और ये चाहा कि उम्मत में जो आज फितना है यजीद जैसा फासिक व फाजिर और शराबी व कबाबी तख्त पर बराजमान है, तो उसके फितने को रद्द किया जाए और उसके सामने जाकर ये अगर लोग बुलाते हैं तो सामने जाकर ये बतलाया जाए कि हक किस तरफ है ताकि दुनिया पर हक वाजे हो जाए। तो इमाम अली मकाम का ये कदम उठाना बावजूद उन तमाम मशवरों के सिर्फ इसलिए था कि आप हक को वाजे फरमाना चाहते थे। माशाल्लाह, नाज़रीन आपने खूबसूरत गुफ्तगू सुनी जनाब सैयद अली रज़ा शाह साहब से। भाईजन क़िबला, आपकी खिदमत में मैं अगला सवाल ये मिसेस खान लंदन से पूछ रही हैं। पोज करता हूँ कि जब इमाम पाक अलैहिस्सलाम आप मदीना पाक से तशरीफ़ ले जाने लगे, आपके साथ ख्वातीन भी थी, बच्चे भी थे, आप पूछती हैं कि मदीना पाक से कूफा तक का सफ़र कितनी देर में तय हुआ? अल्हम्दुलिल्लाह, मदीना तैयबा से आपने सुना कि 27 या 28 रजब को सरकार निकले हैं इमाम आली मकाम और 3 शाबान को मक्कतुल मुकर्रमा पहुँचे। अब जहाँ ये रवायत मिलती है कि 8 जिलहज को आप यहाँ से अपना जो आपका अहराम था हज का उसको उम्रा में तब्दील किया और उम्रा करके अपने आवान व अनसार के साथ और अपने अहले बैत अथार के साथ फिर कूफा की जानब सफ़र शुरू कर दिया और 2 मुहर्रमुल हराम को आप उस मकाम पर पहुँचे और अब यहाँ से वहाँ तक ये 4 महीने से ज़्यादा का तकरीबन अरसा बन जाता है। वक़्त मैंने बता दिया, तारीखें बता दी हैं और फिर वहाँ तक पहुँचे और जाते हुए जिस तरह के उलमा ने बयान किया और फिर मैं एक बार गुजारिश कर दूँ कि चलते चलते रास्ते में तमाम जो भी मुखलसिन मिलते, जैसा कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मुती के मुतल्लिक ये इरशाद है, हिस्ट्री ने लिखा है कि जब हज़रत इमाम अली मकाम मदीना तैयबा से मक्का की जानब चले तो रास्ते में वो मिले, उन्होंने कहा कि आप कहाँ जा रहे हैं, आपने ये सारी सूरत हाल बताई तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मुती ने कहा कि मैं उनके हालात से वाकिफ़ हूँ, कूफा वालों के हालात से, और वो आपके वालिद ग्रामी को शहीद करने वाली कौम है, आपके भाई से उन्होंने धोखा किया है और मैं आपको बता दूं कि अगर वो बैत भी कर लें, अगर वो आपकी बैत भी कर लें तब भी वो लोग धोखाबाज हैं। आप अगर खैरियत से रहना चाहते हो तो मक्का से निकले नहीं, मक्कातुल मुकर्रमा में जाकर ठहर जाएं और वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो लोग पाकों के खून के प्यासे हैं और वो लोग यही वजह है कि हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब यहाँ पर पहुँचते हैं मक्कातुल मुकर्रमा में तो फिर वहाँ से खतूत आना शुरू हो गए। पहले तो बैत के लिए ज़ोर था, अब खतूत दूसरी जानब हैं जिस तरह के हज़रत शाह साहब ने कॉल ले लिया। आपके पास हम हज़रत वापस आते हैं। हमारे साथ मोहम्मद अली साहब लंदन से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु सैयद बादशाह। जनाब अली जी सर, मैं मोहम्मद अली बोल रहा हूँ जनाब। तो मेरा ये था कि क्वेश्चन था कि मैं तो आप हम सफ़र शुरू करते हैं हम मदीना से हज़रत इमाम हुसैन रज़ी तआला अन्हो का, मैं तो सफ़र हुसैनियत का शुरू करता हूँ हज़रत सुमैया से लेके, जो इस्लाम की पहली जो शहादत थी, मैं तो हुसैनियत को वहाँ से लेता हूँ, सफ़र शुरू हुआ था। ये चलते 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 हमारा सफ़र हमारे इमाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी तआला अन्हो ने यहाँ पे उसको कंप्लीट किया, फिर उम्मत को मैसेज दिया कि जहाँ जहाँ तुम बातिल कुव्वतों को देखो उसके साथ टकरा जाओ। तो ये उम्मत को मैसेज था। तो मेरा सफ़र जो शुरू करूँगा, जो मैं अपनी ज़ाती सोच से शुरू करूँगा हज़रत इमाम हुसैन रज़ी तआला अन्हो का सफ़र, वो हज़रत सुमैया से शुरू करूँगा क्योंकि मुझे लगता है कि इस्लाम में पहली शहादत ही उन्हीं की थी। अच्छा, इसके अलावा कोई सवाल? तो मेरा सवाल ये है कि मुझे लगता है कि जब इमाम हुसैन रज़ी तआला अन्हो मदीने से मक्का गए थे, वो मक्का से लेके करबला तक मुझे रवायत में से मिलता है कि वो रास्ते में उनको बहुत सारे आदमी मिले और उनको ये भी खबर मिली
कि मुस्लिम बिन अकील का जो है ना वो उनको शहीद कर दिया गया है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि मुझे लगता है कि शायद मैं गलती पे हूँ, आप उलमा हैं, आप बेहतर जानते हैं, मेरी इसलाह कर सकते हैं, कि मक्के से लेके करबला तक हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को कोई आदमी रास्ते में नहीं मिला और ना ही उनको कोई मैसेज मिला। वो उसकी वजह यह है कि जब आप करबला में थे, कूफे के नज़दीक पहुंचे हैं, तो उन्होंने आपको घेरे में लिया है, तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि ठीक है, अगर आप मुझे नहीं जाना देने जाते तो फिर मैं वापस चला जाता हूँ। तो इसका मतलब है कि यहाँ से इस बात से पता चलता है हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के कि उनको कोई खबर नहीं थी रास्ते में, उनको बिल्कुल कुछ नहीं पता था। लेकिन यही मेरा क्वेश्चन है कि क्या उनको रास्ते में कौन कौन मिला, वो मैं भी पढ़ता हूँ, लेकिन आप अगर आप थोड़ी सी तफसील और बता देंगे तो मेरे इल्म में इजाफा हो जाएगा। बेशक, बहुत खूबसूरत सवाल इस पे बात करते हैं। और जहाँ तक आपका आपकी गुफ्तगू का ताल्लुक था, ये हुसैनियत का सफ़र हज़रत उस्मैया से शुरू होता है, इसमें भी कोई शक नहीं कि वो पहली शहीदा है। लेकिन चूँकि ये मुहर्रम अल हराम के दिन है और हम गुफ्तगू कर रहे हैं हज़रत इमाम आली मकाम के सफ़र की और करबला की और करबला की शहादतों की, तो इसमें हम चूँकि आपका सफ़र, आपके सफ़र का जिक्र कर रहे हैं, तो वो मदीना से करबला तक आज का हमारा टॉपिक है, तो इस पे हम बात कर रहे हैं मोहम्मद अली साहब। लेकिन आपकी गुफ्तगू भी खूबसूरत थी माशाल्लाह जी। तो जी, मैं गुजारिश कर रहा था कि हज़रत इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब मक्कतुल मुकर्रमा में पहुँचते हैं तो अब कूफे वाले हरकत में आए। कूफे वालों ने क्या किया कि अब मीटिंग की, फ़ौरन उन्होंने कॉल की, बड़े बड़े लोगों को बुलाया और सुलेमान बिन सुद खुजाई के घर में ये सब जमा हुए। और जमा होने के बाद उन्होंने तकरीर, सुलेमान ने तकरीर की, कहा कि लोगों याद रख लो कि हम इस वक्त जमा इसलिए हुए हैं कि हम शिया हैं हजरत अली के और हम शिया हैं हजरत हुसैन के। यानी वो शिया का माना हमारे किसी कॉलर ने कुछ दिन पहले बताया था कि ग्रोह, यानी वो एक ग्रोह था उनका। उन्होंने कहा कि हम उनके शिया हैं, बल्कि अल्फाज कुछ यूँ लिखे हैं, ये जलालुय्यून में भी लिखे गए हैं और बहुत सारी कुतुब जो तारीख़ हैं अहले सुन्नत की, जो तारीख तबरी में भी है, अंतुम शियातुहु व शियातु अबी, के इस ख़त में लिखो कि हम आपके भी शिया हैं और आपके बाप के भी शिया हैं, लिहाजा हम चाहते हैं कि आपने यजीद की बैत का इनकार किया है, तो हमने तो पहले यजीद की बैत का भी इनकार किया और उसके बाप की भी बैत का इनकार किया है, लिहाजा हम चाहते हैं कि इस वक्त रूए ज़मीन पर हमारा इमाम और हमारी बैत का मुस्तहिक सिर्फ आप हो सकते हैं, खुदा के लिए आप आ जाएं। पहले ख़त लिखकर तीन बंदू को भेजा और जब वो पहुँच आए फिर इसके बाद और दो दिन के बाद फिर 150 खतूत और भेज दिए। और इसी तरह ये ख़त आते गए हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास। जब ये इतने खतूत आए फिर आपको हक के लिए, क्योंकि जब इनकार किया था तो वो हक के लिए किया था उसकी बैत का, अब उस हक को वाज़े करना भी मकसूद था। और फिर मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो शहादत इमाम आले मकाम वाली बशारतें हैं और जो पहले आपने इतलात बताई थी, यानी खबरें दी थी, उन खबरों का भी सच होना ज़रूरी था। लिहाजा हज़रत इमाम अली मकाम से इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने फिर 8 ज़िलहज्जा को यहाँ से अपना सफ़र मुबारक शुरू किया, जबकि गवर्नर मक्का उस वक़्त अमर बिन सईद था, या उमर बिन सईद इसका नाम था, और वो उस वक़्त हज़रत इमाम अली मकाम से इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने इतनी ज़्यादा उसने मज़ाहमत ना की और आप खामोशी के साथ अपने काफ़िले को लेकर यहाँ से सफ़र करते हैं और वहाँ पहुँचते हैं। तकरीबन 4 माह और कुछ दिन लगते हैं। सिर्फ इतनी ही गुजारिश है इसमें कि इमाम अली मकाम का सफ़र फ़कत अल्लाह और अल्लाह के रसूल की रज़ा के लिए था, कोई दुनियावी मकसद नहीं था, कोई बादशाहत, कोई शहनशाहियत, कोई इनका मकसद और मकसूद नहीं था। अगर ये बात होती तो आप अपने उस मकाम पर ठीक थे और हर बंदा आपकी ताबे में था, हर बंदा आपका गुलाम था। माशाल्लाह। नाज़रीन, आपने खूबसूरत जवाब सुना। अभी हमारे साथ इशफाक साहब हेलीफैक्स से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम शाह साहब, आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे 2-3 छोटे छोटे सवाल थे जनाब अली। हम काफी दिनों से आपका ये प्रोग्राम देख रहे हैं, करबला के बारे में जो सीरीज आप कर रहे हैं माशाल्लाह बहुत अच्छी है। और हमने बारहा उलमा इकराम से ये सुना है कि अरे जो जो है फरिश्तों और अम्बिया इकराम अली सलाम, अम्बिया अली सलाम के साथ हम अलैहिस्सलाम कहते हैं,
और सहाबाए किराम और बाकी जितने भी उनके लिए हम रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं। तो हमने बारह उलमाए किराम से इसी चैनल पे सुना है ये, और आज हमने देखा है कि ये दो जो आखिर पे आपके उलमाए किराम बैठे हुए हैं, हम तो सब उलमाए किराम की इज्जत करते हैं, ये उलमाए किराम जो बैठे हुए हैं इन्होंने बार बार ये अलैहि सलाम कह रहे हैं। तो इश्फाक साहब, आपका कोई और क्वेश्चन है आज के मौजू की मुनासबत से? और जी, और एक बात ये अर्ज करनी थी कि अभी जो यार आपकी लाइन शायद ड्रॉप हो गई है, जहाँ तक ताल्लुक है इश्फाक साहब अलैहि सलाम का, तो इस पे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सैर हासिल गुफ्तगू हो चुकी है, बारह मरतबा इस पे हमने अलैहि सलाम का जो लफ्ज़ है ये यकीनन अंबिया कराम की खसूसियात में से नहीं है, और इस पर हमारे अहले सुन्नत वल जमात के एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग और आलम मशहूर आलम दीन ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपकी किताब का हवाला मज़हब शिया आपकी किताब है मज़हब शिया के मुतालिक शिया के रद में, उसमें आपने तमाम मकामात पर जहाँ कहीं भी आइम्मा का ज़िक्र आया है तो आइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम इस लफ्ज़ के साथ बिल इतलाक उन्होंने लिखा है, बिल्कुल बिल इल्तिज़ाम लिखा है, और ख्वाजा साहब के अलावा इमाम बुखारी ने लिखा है, इमाम बुखारी ने लिखा है, बहुत सारे लोगों ने अरबी के तकरीबन तमाम कुतुब को, तो माशाल्लाह खूबसूरत है ये। और मैं अगला सवाल अल्लामा मिसबाही साहब की बला आपकी खिदमत में अर्ज करूँगा, इसमें एक तो ये खलील साहब नेल्सन से बड़ी मोहब्बत से उन्होंने पूछा था कि चलते चलते आप इसको टच कर जाना कि ये हमारे टॉपिक से रिलेटेड तो नहीं है, और एक तो ये थोड़ी सी अलैहि सलाम पे वो शाह साहब ने बात की है, और ये पहले भी बारह मरतबा हुई है, मैं गुजारिश करूँगा आप भी थोड़ी सी इस पे गुफ्तगू कर दें, और दूसरा वो खलील साहब ने खुमस के बारे में पूछा था, चलते चलते इस पे थोड़ा सा टच करना है आप। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। एक होता है किसी चीज़ का लोगवी माना और एक होता है इस्तेलाही माना। लोगवी माना के एतबार से कोई चीज़ अगर दुरुस्त हो जाए तो कोई ज़रूरी नहीं कि वो इस्तेलाही माना के एतबार से भी दुरुस्त हो जाए। अगर कोई आदमी ये कहता है कि भाई अलैहिस्सलाम इसलिए कहा जाएगा इसका मतलब है कि उन पर सलाम, तो यूँ तो आप एक दूसरे को भी अस्सलामु अलैकुम वालेकुम सलाम बोलते हैं, तो फिर उसमें हर्ज क्या रहा? सही। तो ये एक लोगवी माना के एतबार से बहस है, तो फिर आप जिंदों को कहिए ना कि अलैहिस्सलाम या अलैकस्सलाम नहीं बोलते हैं, तो जिंदों के साथ अलैहिस्सलाम का लफ्ज़ नहीं लगता है। और अगर किसी को कोई आदमी ज़िंदा है उसको अगर आप बोलें और उसका नाम बोल के फिर कहे कि रहमतुल्लाह ताला अलैह, तो वो आदमी नाराज़ हो जाएगा, क्योंकि रहमतुल्लाह इसका मतलब तो दुआ ही है, मगर वो मुर्दों के साथ में खास हो गया तो कोई ज़िंदा उसको कबूल नहीं करेगा, किसी के साथ बोल देंगे तो आप नाराज़ हो जाएंगे कि आपने मुझे कहे जिंदा जी ही आपने मुझे मार डाला है। तो इस तरीके से लोग बर्दाश्त नहीं करते, लोगवी माना अलग है, शरई इस्तेलाही माना अलग है। जब पहले से लेकर के आज तक हमारे मुक्तदर उलमाए किराम उन्होंने इस बात के ऊपर इत्तेफाक किया है, उन्होंने बेशुमार किताबें लिखी हैं, उन किताबों में किसी जगह पर इन अल्फाज को दूसरों के लिए इस्तेमाल नहीं किया है। तो क्या हम अहले बैत को हम ज़्यादा मानने वाले हैं या हमारे वो अकाबिर के जिन पर हमारे मज़हब की बुनियाद है वो अहले बैत को ज़्यादा मानने वाले थे? जब उन्होंने इसको इस्तेमाल नहीं किया तो उसके पीछे हिकमत यही थी कि जब ये मासूम इनकी इस्तेलाह में ये हमारे नज़दीक मुसल्लम हो चुका है तो अहले तशय्यो आइम्मा जो खिलाफत में आते हैं उनको भी मासूम मानते हैं, तो वो लोग जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो मासूम समझकर ही इस्तेमाल कर रहे हैं। और एक ही लफ्ज़ अगर कोई आदमी जो हमारे नज़दीक बदअकीदा माना जाए वो अगर किसी लफ्ज़ को अपने अकीदे के एतबार से अपनी इस्तेलाह में शामिल करता है तो ऐसी सूरत में अहले सुन्नत वल जमात के लिए लाजिम होता है कि उस इस्तेलाह से एतराज़ करके अपने अकाबिर के मसलक के ऊपर साबित रहे। अब बाद के चंद उलमा की बात करना कि भाई फलाने लिखा है फलाने लिखा है, वो इस ज़माने के हमारे अकाबिर के जो बड़े बड़े मुक्तदर उलमा है सब अरबी किताबें उठा के देखिए,
उन्होंने कभी भी इन लफ्ज़ों को गैरों को नहीं दिया है, सिर्फ और सिर्फ मलाइका और अंबिया को दिया है। तो न उन्होंने दिया है न अब तक दिया है। अब नए उलमा अगर इस बात को निकाल रहे हैं तो सरासर ये मुखालफत होगी, और अहले सुन्नत की इस्तेलाह से जानबूझकर के एतराज़ करना हुआ और दूसरों की इस्तेलाहत को लेना हुआ तो शरीयत मुतहरा में कबाहत और बढ़ जाती है, जबकि वो गैर की इस्तेलाह बन जाए। ठीक, तो एक दो का लिखना ये जवाज की दलील नहीं है। मैंने पहले भी कहा है कि बहुत सारी बातें हैं जो बदअकीदा के अकीदे में शामिल थी, मगर उन्होंने चिटिंग करके उसको फैला तो हमारी कौम ने उसको पसंद कर लिया। जैसे कि हज़रत अमीर माविया की विसाल की जो तारीख है वो 22 रजब को है। एक एग्जांपल, 22 रजब को तारीख है। हज़रत इमाम बाकिर की जो तारीख है तो वो 15 को बताई जाती है। ये लोग जो कुंडे की न्यास करते हैं तो वो 15 के बजाय 22 को ले आए और उन्होंने हमारे अंदर फैला दिया और कहते कि नहीं इमाम की न्यास है और वो लोग 22 को मना रहे। तो जो इमाम की जो तारीख है उसमें फातिहा खानी कीजिए ना, आप तारीख को हटा क्यों रहे। मगर दर हकीकत उन्होंने फातिहा के नाम से इमाम के साथ मिला करके इसलिए फैलाया ताकि अहले सुन्नत भी इमामों को मानते हैं तो अहले सुन्नत भी इसे कबूल कर लेंगे तो वो तो हमारे साथ फातिहा में शरीक होंगे। लेकिन दर हकीकत उन्होंने उस तारीख को ईद मनाया, इसलिए कुंडों की न्याज में उन्होंने अपनी जानिब से बहुत सारी चीजों को बढ़ा दिया। कहा दूसरे के घर ले नहीं जा सकते हैं, जिसको भी खाना हो उसको उसी के वहां आना होगा ताकि एक दूसरों के यहां मुलाकात हो, आमदो रफ्त हो, एक दूसरे के यहां आना जाना खाना पीना हो तो ईद का इजहार हो सके। दर हकीकत हजरत अमीर माविया के विसाल पर वो खुशी के इजहार के लिए उन्होंने उस डेट को भी चेंज किया है और हमारे अइमा ने या हमारे इमामों ने इसके ऊपर कोई तवज्जो नहीं दी तो वो बात हमारे अंदर चल चुकी है। इसलिए मैं अवामे अहले सुन्नत से गुजारिश करूंगा कि 22 की अगर वो न्याज मनाते तो मनाएं, इसलिए कि हम अइमा के साथ भी हैं, लेकिन हम उनसे कहेंगे कि अमीर माविया भी हमारे नज़दीक काबिल कद्र साहबी हैं, लिहाजा 22 की न्याज को अकेले नहीं रखेंगे इमाम के लिए बल्कि इसाले सवाब में हजरत अमीर माविया को भी शामिल करेंगे और तमाम अहले सुन्नत उस 22 की न्याज को यही कहेंगे ये अमीर माविया की भी फातिहा इसमें शामिल है, ताकि गैर ने जो मुदाखलत करना चाहिए वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट किसी भी तरह से हमारे मसलक में शामिल ना हो सके। तो इसी तरीके से ये अलैहिस्सलाम का लफ्ज भी उन्होंने फैला दिया है और हमारे कुछ उलमा ने अगर एक्सेप्ट कर भी लिया हो तो ये पिछड़ों की बातें शरअन दलील नहीं बनाई जा सकती है, जबकि हमारे मुक्तदर जिसके ऊपर हमारी बुनियाद है उनमें से किसी ने इसको इस्तेमाल नहीं किया। हमारे साथ सैयद अमशाद शाह साहब रचडेल से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जनाब अली शाह साहब, क्या हाल है, खैरियत है? दुआएं करम अल्हम्दुलिल्लाह। शाह साहब, एक तो क्वेश्चन भी है मेरे और एक तो क्लेरिफिकेशन भी करनी थी मैंने। जनाब अली, मैं एक चीज तो क्लियर कर दूं कि मेरा तल्लुक अहले तशय्यु मसलक से है जनाब, और जहाँ पे हम सवाल का हक रखते हैं वहाँ पे अगर कोई गलत फहमी या कोई क्लैरिफिकेशन करनी हो तो उसका भी हक हम रखते हैं। बिल्कुल, जरूर, क्यों नहीं। वैसे तो मैं मोहब्बत का कायल हूँ और मैं तो हमेशा यूनिटी की दावत देता हूँ। हज़रत इमाम खुमैनी ने कहा था कि अहले सुन्नत और शिया एक जिस्म के दो बाजू हैं जो एक दूसरे को तकवीयत देते हैं। तो मैं समझता हूँ इस दौर में हमें यूनिटी के हवाले से काम करना चाहिए। दिन ब दिन जो है ना वो मतलब अहले तशय्यु और अहले सुन्नत के दरमियान जो खलीज आयल हुई है वो बढ़ती जा रही है। तो करबला के हवाले से मैं आपको शिया मसलक के साथ रिलेटेड होते हुए मैं आपको अहले तशय्यु के हवाले एक तो इल्ज़ाम ये लगता है कि अहले तशय्यु जो है वो असहाबा किराम को मियार हक नहीं मानते या बुरा भला कहते हैं। मैं बाखुदा आप पहले क्वेश्चन बता लें फिर बात भी आपकी क्लियर कर लेंगे, क्योंकि बहुत सारे कॉलर लाइन में होते हैं और बहुत सारे सवाल हमारे पास मौजूद भी हैं। प्लीज, मैं बिल्कुल आपकी बात को समझ रहा हूँ। मैं सिंपल इतनी क्लैरिफिकेशन देना चाहता हूँ कि तमाम असहाबा किराम जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाबा किराम है जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी वफात की और आपकी विसाल के बाद आपके अहले बैत की गुलामी भी कबूल की, उनके कदमों की खाक को हम अपनी आंख का सुरमा समझते हैं। सही।
कतन ऐसी कोई बात नहीं है। और जहां तक अभी बात कर रहे थे कूफा के हवाले से, बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं लोगों के कि कूफा वालों ने खत लिखे, हम इस बात की गवाही देते हैं जब हजरत मुस्लिम बिन अकील ने मगरब की नमाज पढ़ाई तो आपके पीछे 18 या 20 हजार अफराद का मजमा था जिन लोगों ने खत लिखे हुए थे हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को। और जब इशा की नमाज पढ़ाई है तो जब इशा का सलाम आप पढ़ चुके तो पीछे देखा कोई भी वहां पे मौजूद नहीं था। ये कूफियों का शुरू से ही ये मामला रहा है और ये खाम खाम में जो है ना मतलब ठोंसी जाती है बात की वो जो कूफा में रहने वाले सारे के सारे शिया थे, कूफा में से तो हजरत इमाम अबू हनीफा भी हैं, क्या वो कूफा वाले नहीं है? ऐसी बात नहीं है, बुरे और अच्छे लोग हर जगह पे मौजूद होते हैं, हमारा कतन उनके साथ कोई तल्लुक नहीं है। और जहां तक करबला के हवाले से आप बात कर रहे हैं कि बिहाइंड द करबला, आप बिहाइंड द करबला, करबला का मामला को आदसाती नहीं है कि एक या दो दिनों से शुरू हो गया है। करबला की तारीख जो है हजरत उस्मान के दौर में शुरू हुई है, ये मरवान को कौन वापस लेके आया था? और सर हम काफी दिनों से, बल्कि आज 8वां प्रोग्राम है और हमने हर रोज एक टॉपिक रखा हुआ है और इसी पे हम जो हमने टॉपिक रखा होता है बिहाइंड द करबला, यही हम लोगों को बताना चाहते हैं कि इसमें असल जो बात थी वो क्या थी और क्यों नवासा रसूल और अहले बैत रसूल के लोग जो हैं और हज़रत इमाम आली मकाम के साथी जो हैं उनको शहीद किया गया, उनके पानी बंद किए गए और जुल्म तशद्दद जो है उसकी आंधी चलाई गई, इसकी वजह क्या थी? तो वो बिहाइंड द करबला जो हमारा प्रोग्राम या इसके जो नाम है इसी वजह से है कि ये लोगों को पता चले इसका क्या वजह इसकी क्या थी। बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकुमुल्लाह। तो मिसबाही साहब क़िबला, आप ज़रा वो खुमस पे भी थोड़ा सा जी। वो खुमस का हुक्म अब तो नहीं है, वो तो माले गनीमत से मुतालिक है, अब तो जिहाद भी नहीं है कि लोग जाते हो और खुमस की बात आ जाए। लेकिन अगर कोई अहले बैत की मदद करना चाहता है तो जाहिर सी बात है उनको हम ज़कात तो नहीं दे सकते हैं, हम वाजिब सदका तो नहीं दे सकते हैं, हम जो कुछ उनको देंगे वो अतिया बख्शिश और हदिया ही होगा, जो रसूल अकरम अली सलातो तस्लीम के लिए जायज़ था वही अहले बैत के लिए जायज़ है। तो फिर ऐसी सूरत में हम अहले बैत को अपनी तरफ से जिस तरह से हदाया देना चाहें तो हम दे सकते हैं। तो उसके लिए मुसलमानों को क्या है खुसूसी एक तंजीम ऐसी भी होनी चाहिए कि जिसमें लिल्लाह रकम जमा की जाए और उससे बतौर ख़ास के वो सादात जो गरीब हैं और गरीब होने के बावजूद भी वो कुछ भी अपने लिए वाजिब सदक़ात की इमदाद नहीं ले सकते, उनके उठाने के लिए भी ऐसे ज़राए होने चाहिए। जब हमने हज़ारों तंजीमें ऐसी कायम की हैं कि हम दूसरों की मदद करें तो क्या तमाम मुसलमान मिल करके रसूल पाक के ख़ानदान को उठाने के लिए ऐसी तंजीम नहीं बना सकते? ये जिम्मेदारी है सबकी कि उनको ऐसा भी काम करना चाहिए कि जिसमें लिल्लाह रुकुम जमा की जाए और उसकी वजह से सिर्फ गरीब सादात को उठाया जाए, और ये मुसलमानों को करना चाहिए। माशाल्लाह। हमारे साथ मुदस्सर साहब बर्मिंघम से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकात। शाह साहब क्या हाल है? दुआएं करम अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। शाह साहब मेरी तरफ से तमाम अहले सुन्नत के उलमा जो करम जो भी बैठे हैं उनको बहुत-बहुत सलाम। जी वालेकुम सलाम। मेरा तो सवाल कोई नहीं, सवाल तो सारे शाह साहब खत्म हो जाते हैं। जब इतनी बड़ी कुर्बानी दे के दीन को बचाया हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने, तो ये तो मेरा सवाल तो सारे खत्म हो जाने चाहिए जिस तरह उन्होंने दीन को बचाया। मेरे बस एक रिक्वेस्ट है छोटी सी कि अहले सुन्नत की ऐसी किताब बता, किताब का नाम बता दे कोई भी जिसमें सारा जो वाकया करबला तफसील से लिखा हो, किसी अहले सुन्नत के आलम की कोई किताब का नाम बता दे, बहुत गुजारिश होगी। बिल्कुल आपके लिए जरूर अर्ज करते हैं। बहुत शुक्रिया जज़ाकुमुल्लाह। जनाब कारी साहब क़िबला, आपकी खिदमत में मैं गुजारिश करूँगा। अब्दुल हन्नान साहब ग्लासगो से उनका ये सवाल है, पूछते हैं कि जब इमाम पाक मदीना पाक से रवाना हुए तो आपके साथ आपकी फैमिली के सारे मेम्बर मौजूद थे या कि कुछ को वहाँ छोड़ के आप आए हैं, इस पर भी आप रोशनी डालें। और दूसरा, जब आप मक्का पाक से कूफा के लिए रवाना हुए तो तकरीबन कौन सी डेट थी? वो मक्का शरीफ से कूफा गए थे। मदीना में कोई फैमिली मेंबर छोड़ के आए हैं और फिर आगे मक्का से जब आगे जाते हैं तो वो कौन सी डेट थी? मक्का शरीफ से आप जब रवाना होते हैं तो 8 ज़िलहज ठीक इस तारीख को आप करबला की तरफ रवाना होते हैं, और जितनी आपके करीबी फैमिली है वो तकरीबन मदीना अज़हर में आपके साथ है। ठीक है।
पीछे कोई फैमिली के मेंबर छोड़ के नहीं आए मदीना पाक में? मेरे जहन में नहीं है ऐसा कोई। सही, जज़ाकुमुल्लाह। हज़रत शाह साहब, आपसे गुजारिश है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपके बारे में ये सवाल आया है, हुसनैन साहब बर्मिंघम से ने पूछा है कि क्या हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने मारका करबला के बाद या अपने फैमिली वालों को कहा था कि यजीद की बैत नहीं तोड़नी? जी, हसनैन शाह साहब ने इस बात का हवाला भी पेश किया है, ये तारीख है, इससे हम इनकार नहीं कर सकते। लेकिन इसके बावजूद, चूँकि हज़रत अब्दुल्ला इबन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक जलील अल-क़द्र सहाबी हैं, तो सहाबी का एक अपना मकाम है। सहाबा किराम मासूम नहीं है, ना ही हम उनको मासूम मानते हैं, तो उनसे गलतियाँ भी सरजद हुई हैं। लेकिन ख़ुद वो इस बात का इकरार कर रहे हैं कि मैंने ये बैत की और मेरा दीन सस्ता हो गया है, 1,00,000 दिरहम लेके आपने बैत की, तो वह आपने रुख्सत पे अमल किया, अजीमत पे अमल नहीं किया। ये बात तवारीख में मौजूद है, इससे हम इनकार नहीं कर सकते। जिस तरह के और भी बेशुमार इस तरह की चीज़ें सहाबा इकराम से मनसूब की जाती हैं, लेकिन चूँकि हम सहाबा को मासूम तो नहीं मानते, हक पर मानते हैं। चूँकि हक का मतलब है कि वो मोमिन हैं और ईमान वाले हैं और हक वाले हैं। तो जिस तरह के बुज़ुर्ग मिसाल देते हैं कि अगर आपके वालदैन से खुदा न खासा कोई गलती सरजद हो जाए, तो भी उनके अदब व एहतराम में किसी किस्म की कोई कमी वाकया नहीं करनी चाहिए। तो इसी तरह सहाबा इकराम का भी मामला है, उनके अदब व एहतराम को हम हमेशा मलहूज़ खातिर रखते हैं। माशाल्लाह। भाई जन किबला, आपसे गुजारिश करूँगा, ये मोहम्मद अली साहब का लंदन से ये सवाल था। आप पूछते हैं कि जब इमाम पाक मक्का पाक से करबला के लिए निकले, तो उस वक्त आपको ये इत्तला मिल गई थी कि हज़रत मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया गया है, तो वो ये कहते हैं कि हज़रत इमाम पाक को मक्का से कूफा तक रास्ते में कोई बंदा नहीं मिला, आप इस पर ज़रा रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक मक्का से कूफा तक की बात है, तो मक्का से कूफा तक हज़रत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब जाते हैं, तो रास्ते में आपको लोग मिले हैं, कासिद मिले हैं। मसलन एक कासिद था जो कि मुस्लिम बाहली जिसका नाम है, वो अबैदुल्ला बिन ज़ियाद के पास था, और उसने रास्ते में आते हुए हज़रत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ रास्ते में मुलाकात की। उसने कहा कि आप कहाँ जा रहे हैं? तो आपने इरशाद फरमाया कि मैं इस तरफ जा रहा हूँ, कूफा की जानब, क्योंकि लोगों ने मुझे बुलाया है और खतूत लिखे हैं। और हज़रत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस हवाले से कि कासदों की बात पर वापस जाना अब तो मुमकिन नहीं था, क्योंकि अब आप एक दावत पर तशरीफ ले जा चुके थे, निकल चुके थे, काफिला आपके साथ था अहले बैत अतहार का, और इस वक्त आपका वो दिन ब दिन करीब आ रहा था कि अब वो जन्नत की बशारत जो आपको मिली हुई थी कि आपने अपने नाना जान की तरफ रुख कर लिया था। मैं यूँ समझता हूँ कि सिर्फ ये करबला की जानब सफ़र नहीं था, यह बल्कि मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का सफ़र था, यह सैयद फातिमा जहरा से मुलाकात का सफ़र था, यह मौला कायनात से मुलाकात का सफ़र था, और यह हज़रत इमाम हसन से मुलाकात का सफ़र था। हज़रत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तमाम कासदों से, जिन्होंने ये, बल्कि आपको ये भी पता चल गया कि ये मामलात हो रहे हैं, और फिर भी आपने फरमाया कि अब इंशाअल्लाह बफ़ज़ल खुदा ताला मैं पहुँचूँगा, और मुमकिन है कि रास्ते में वो ऐसे भी लोग मिलते हों कि जो लोग यानी हकीकत में हक बात को रोकना चाहते हों, और हक बात को जिस तरह के ये इस कासद की मैं बात कर रहा हूँ कि जिस तरह ये रास्ते में रोकना सिर्फ इसलिए चाहते हों कि शायद ये वहाँ अगर चले जाएँगे तो फिर ये गालिब आ जाएंगे और फिर वो मामलात ऐसे होंगे, क्योंकि हर तरह की चालें चली जा रही थी, जिस तरह के हाज के दौरान हाजी के रूप में, हाजियों के रूप में लोग हज़रत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद करने के लिए भेजे गए, तो आपने फिर मक्कातुल मुकर्रमा को भी हिकमत के तहत वहाँ से आगे निकले, चूँकि अब अगर नहीं जाते हैं हज़रत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो फिर यूँ महसूस होता है कि हक के लिए बुलाया गया, दीन के लिए बुलाया गया, और उन लोगों ने बार बार, जिस तरह मैंने ऐसा पहले भी अर्ज़ किया कि इतने लोगों ने खतूत लिखे, मिसाल के तौर पर ये पहला जो कासिद उसका जिक्र मैंने किया, उसके बाद दोबारा खतूत जो लिखे गए उसमें अब्दुल्ला बिन सबा हमदानी और अब्दुल्ला बिन वाल थे,
ये खत फिर ज्यादा से ज्यादा खतूत लेकर यहाँ पहुंच जी। इसी बात पे हम वापस आते हैं। हमारे साथ मोहम्मद अहमद साहब बर्मिंघम से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं और इनकी कॉल ड्रॉप हो गई है। अहमद साहब आप कोशिश करें, इंशाल्लाह ताला आपको प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। अब दोबारा लाइन पे आए जी। जी आप तो अब यही बात है कि हजरत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब आपके भाई यानी हजरत मुस्लिम बिन अकील शहीद हो जाते हैं और वहाँ उनका जामे शहादत वो खुद भी नहीं उनके बच्चे भी शहीद हो जाते हैं, तो अब चूंकि इसके बाद जिसका ख़ानदान शहादत का जाम पीना शुरू हो जाए और जिसके लिए पहले ही खबर ये बात मशहूर हो चुकी हो और जिसके लिए हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मुझे एक दिन ये बात इतनी अजीब लगी कि हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े हैं छोटी उम्र में और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन की पुश्त के ऊपर, अल्लाह कदमैन मुबारक की पुश्त के ऊपर आपने नन्हे कदम रखे हैं। हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बाजू पकड़ लिए, आपने फरमाया चढ़ ऊपर चढ़। हजरत इमाम अली मकाम आहिस्ता आहिस्ता यानी कदमों के ऊपर फिर पिंडलियों पर फिर आप आगे चलते चलते सीने पर आपके कदम आ गए और जब सीने पर कदम आ गए मुंह बराबर हो गया मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। आपने फिर कहा है हुसैन जरा मुंह खोलो। हुसैन पाक ने मुंह खोला और रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस नवासे और अपने बेटे के मुँह में अपना मुँह डाल दिया और इरशाद फरमाया कि ए हुसैन प्यास बुझाल है, प्यास बुझाल है, प्यास बुझाई। और हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि उस दिन मैंने रश्क किया कि कितने हसीन हुसैन हैं कि जो आज इस वक्त प्यास बुझा रहे हैं तो इमाम उल अंबिया के लुआब मुबारक से अपनी प्यास बुझा रहे हैं। काल ले ले। वापस आते हैं हम इसी बात पे। हमारे साथ सैयद अय्याज साहब लंदन से हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा एक छोटा सा सवाल है कि जब इसी से रिलेटेड है कि जब हजरत अमीर माविया का विशाल का वक्त करीब आया, जब उनको पता मतलब कि उनके जिंदगी का वक्त करीब आया, तो उन्होंने क्या यजीद को मुंतखब किया था या वो कुछ लोगों ने चूज करके उसको बनाया था? और अगर उन्होंने जानशीन मुंतखब किया था तो उस वक्त उनके सामने दो जानशीन हो सकते थे, यजीद भी और इमाम हुसैन भी, तो उन्होंने प्रेफर इमाम हुसैन को क्यों नहीं किया यजीद के ऊपर, क्योंकि वो जानते थे कि इमाम हुसैन का मुकाम बुलंद है उनसे। तो अगर उन्होंने वो खुद ब खुद हुकूमत उसने कब्जे में कर ली थी कि वो देखे गए थे, और अगर देखे गए थे तो उनको इमाम हुसैन को देखे जाना चाहिए था। ये एक छोटा सवाल है। ठीक है, इसकी बात करते हैं। बहुत शुक्रिया शाह साहब। मैं बस एक हवाला और दे के कि हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जो कासद ठीक मुलाकात हुई, इब्ने जाद ने एक दूसरा खत भी आपकी जानब लिखा यजीद की तरफ से, अपनी तरफ से असल में तो था उसने लिखा, और वो कासद ने आपको ख़त दिया और उसमें क्या लिखा, कहा कि यजीद की बैत के लिए तैयार हो जाएं, आज भी आपको मौका देते हैं, अगर आप बैत कर लेंगे तो हम आपको छोड़ भी देंगे और आपके ऊपर जो आने वाला वक्त है वो भी आसान हो जाएगा। मालहु इंदी जवाबुन फ़कत हक़त अलैही कलिमतुल अज़ाब। और आपने इसका, मेरे पास इसका जवाब नहीं और इसका बदला सिवाय कलमे अदाब के कुछ नहीं। यानी आप ज़रा गौर करें इस बात पर कि इब्ने ज़ियाद के कासिद ने इस ख़त का जवाब कहा कि लिख कर दें, आपने फिर क्या कहा कि मालहु इंदी जवाबुन फ़कत हक़त अलैही कलिमतुल अज़ाब। ये रोज़तुश शहादा की हवाले से मैं बात रज़ कर रहा हूँ, सफ़ा नंबर 261 है। यानी हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बावजूद इसके कि आपको पता है कि अब ये हालात और वाक़ियात कैसे होते जा रहे हैं, फिर भी आपने अपना सफ़र छोड़ा नहीं है, आगे बढ़ते गए। आज मेरे पास ये किताब मौजूद है, इस किताब में वही जो कि रशीद इब्ने रशीद जिस किताब का नाम है, मैं एक हवाला उसमें पेश करना चाहता हूँ कि हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन तो हक़ की सरबुलंदी के लिए गए और दीन हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाने के लिए गए, लेकिन आज के मुल्ला ने जो लिख दिया हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस जाने को, तो नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक कहा कि हुसैन फितना बाज़ है, नऊज़ु बिल्लाह हुसैन ने ये फितना खड़ा किया है वहाँ जाकर। और ये उसके अल्फाज में हू बहू पढ़ना चाहता हूँ कि उसने लिखा कि इस वक्त के तमाम मुसलमान और बुज़ुर्ग इस्लाम के इन दोनों शहरों मदीना मुनव्वरा और मक्का मुअज़्ज़मा में से किसी एक बुज़ुर्ग ने भी आपका साथ ना दिया, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। यानी ये रशीद बिन रशीद वाला लिखता है कि मक्का और मदीना में बहुत बुज़ुर्ग थे लोग, यानी सहाबा थे, किसी एक ने भी आपका यानी हज़रत इमाम हुसैन का साथ ना दिया सवाए उन लोगों के जो रिश्तेदारी के बंदरों में जकड़े हुए थे।
जरा गौर करें इन अल्फाज पर, ये उलमाए कराम भी सुने कि ये है बुग़्ज़े अहले बैत अतहार। और साथ ये कहता है कि ये तो सैयदना हुसैन की आ हुजूर से कराबत की वजह थी कि आपको सब बुजुर्ग प्यार मोहब्बत और शफकत से खुरूज से मना करते रहे, वरना अगर कोई दूसरा शख्स आपकी जगह होता तो सहाबा कराम अपने अमीर के खिलाफ इसको, यानी अपना अमीर कौन, यजीद, अपने अमीर के खिलाफ इसको फितना समझते हुए आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक इसे खत्म करना अपना मिल्ली फर्ज समझते, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, यानी वो अपना फर्ज समझते कि हजरत हुसैन को खत्म कर दें, नऊज़ुबिल्लाह। और यहां पर यह बात समझने वाली है और तमाम नाज़रीन के लिए कि ये इतनी बकवास, इतनी बकवास। मैं समझता हूं यजीद उस वक्त खत्म नहीं हुआ, यजीद के हमनवा, यजीद की औलाद और यजीद के मानने वाले आज भी मौजूद हैं, जो हजरत इमाम अली मकाम, बल्कि यहां तक एक और जुमला सुनिए, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कसम है अल्लाह की, हमने हाकिम बनाते काम अपने पर इस शख्स को, यानी हाकिम बनाते हुए अपने पर उस शख्स को के मांगे हमसे कोई ओहदा और उसको हिरस रखे इसकी। और दूसरी रवायत में है कि फरमाया हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि नहीं आमल बनाते हम ऊपर काम अपने के इसको के इरादा रखे इसका, इस फरमान के मुताबिक सैयदना हुसैन को हुकूमत का मिलना मुमकिन न था और निशाद नबी के खिलाफ था। ज़रा इन अल्फाज पर भी गौर करें, यानी वो ये समझते हैं कि हजरत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नऊज़ु बिल्लाह लालची थे और हुकूमत के लालच के इस फिक्र में यहाँ से आगे निकले। अब मैं सिर्फ इतनी बात रज़ करना चाहता हूँ कि जो हजरत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये समझते हैं कि ये फितना फैलाने के लिए गए थे और फिर उनको सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अन्हुम अजमईन ने सिर्फ हुज़ूर की कराबत की वजह से छोड़ दिया था और कराबत की वजह से उन्हें रोकते थे, यानी उनको बचा रहे थे, वरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगर वो रिश्तेदार ना होते तो वो मिल्ली फर्ज समझ के इस फितना को खत्म कर देते। क्या ये इस्लाम की हमायत है? और इसी बात को हजरत सैयदना मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला ने ऐसे मुल्ला का, ऐसे यजीदियों का जवाब देते हुए कहा था कि शास्त हुसैन, बादशाह हुसैन, दीन अस्त, तुम किस दीन की बात करते हो, दीन अस्त हुसैन, दीने पनास्त हुसैन, सरदाद नदाद दस्त दर्दस्त यजीद, हक्का के बनाए ला इलाह अस्त हुसैन। इसी बात पे वापस आते हैं। हमारे साथ मलक इसरार साहब ब्रेडफोर्ड से प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। मेरा सवाल ये है जनाब कि आपके उलमाए कराम की वजह से मुझे ये तो पता चला कि जिन लोगों ने इमाम अली मकाम को दावत दे के कूफे बुलाया वो शियाने अली थे या शियाने हुसैन थे, लेकिन जिस शख्स के हुक्म पे इमाम अली मकाम को शहीद किया गया यजीद इब्ने मुआविया, उसका वो उसका कौन सा फिरका था, वो किस जमात से तल्लक रखता था, ये प्लीज बता दें। यजीद किस जमात से तल्लक रखता था जी? ठीक है, इस पर बात करते हैं। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। जी तो ये गुजारिश यही मैं अर्ज कर रहा हूँ। अब एक और मैं जुमला यहाँ पर अर्ज़ करना चाहता हूँ। हजरत सैयद ज़ैनब जो आपकी हमशीरा हैं, बहुत सारे हमारे कॉलर्स ने यह भी सवाल किया कि आपके साथ अहले बैत जो गए थे उनका भी जिक्र होना चाहिए। ये आपकी हमशीरा हैं सैयदा ज़ैनब ज़हरा, जो हजरत फातिमा ज़हरा की बेटी हैं और हजरत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु। अब इसी शख्स ने, रशीद इब्ने रशीद वाले ने, ज़रा गौर करें शाह साहब इस बात पर भी और तवज्जो करें, और मेरे नाज़रीन के लिए भी, ये हम तो चाहते हैं कि इस लाइन को ज़्यादा वाज़े करें कि हज़रत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दुश्मन तब भी थे अब भी हैं, बेशक तब थे अब भी हैं, और कुछ लोग उनकी दोस्ती में दुश्मन हैं और कुछ खरे सरेआम उनके दुश्मन हैं। मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो सरेआम दुश्मन हैं आज भी। अब देखें ये लिखता है रशीद बिन रशीद वाला, सैयदा ज़ैनब ने इब्ने जाफर को अपने भाई का साथ देने के लिए बार बार मजबूर किया। ये अल्फाज मेरे गौर किए, इन पर गौर किया जाए। सैयदा ज़ैनब ने इब्ने जाफर को अपने भाई का साथ देने के लिए बार बार मजबूर किया और ख़ुद भी साथ जाने पर बज़िद हुई। अब ये बात हो रही है सैयदना अब्दुल्ला इब्ने जाफर की, जो हज़रत ज़ैनब के घर वाले हैं, आपके जो खामद हैं, उनके लिए बार बार मजबूर किया और खुद भी साथ जाने पर वजिद हुई। तो सैयदना अब्दुल्ला बिन जाफर ने अपनी नेक और साले और जवान बच्चों वाली बीवी को तो अपना घर वीरान करके भेज दिया, यानी तलाक दे दी, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। अब देखें मुझे हजरत ये अल्फाज सुनने के, क्या कोई मोमिन सुन सकते हैं? यानी ये लोग, इनको नंगा क्यों नहीं हम करते, इन लोगों को हम जाहिर क्यों नहीं करते, इन लोगों के चेहरे पर क्यों कपड़े पड़े हुए हैं, और ये लोग अपने, इनको पहचाने ये लोग कौन हैं? ये वही लोग हैं,
मैं नाज़रीन की खिदमत में भी गुजारिश करता हूँ, ये वही लोग हैं कि जिनकी मस्जिदें तो हैं, अंदर नमाजी भी हैं, अंदर सब कुछ है, यानी इनकी मस्जिदें भरी पड़ी हैं, लेकिन ये अहले बैत अतहार के जिक्र से खाली हैं। ये अहले बैत अतहार का जिक्र इनको चुभता है, अहले बैत अतहार का जिक्र इनको लड़ता है, अहले बैत का जिक्र नहीं। और कहा कि भेज दे यानी तलाक दे दी, लेकिन अपने अमीर, ये सुनने वाली बात है, लेकिन अपने अमीर व इमाम यजीद के खिलाफ कदम उठाने को गुनाह समझते हुए साथ देने से जवाब दे दिया। ये रशीद बिन रशीद का सफा नंबर 292 है, किसी को अगर शक हो तो ये किताब मुयस्सर है, इसको देखा जा सकता है। अब ये मैं अर्ज करना ज़रूरी समझता था कि रोज़ाना ये वक्त आगे गुजर जाता है और टाइम नहीं मिलता, कि ये लोग कौन हैं, इन लोगों को भी पहचानना ज़रूरी है, कि ज़रूरी नहीं कि अहले बैत अतहार का जिक्र करने वाले हुजूर अहले बैत अतहार की मोहब्बत में नाम लेने वाले जो हैं वो उनका हम पीछा इसलिए करते हैं कि सहाबा की दुश्मनी नहीं होनी चाहिए, सहाबा को गाली गलौज नहीं होना चाहिए, लेकिन ऐसे लोग कि जो हज़रत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कातिल को यजीद को अमीरुल मोमिनीन समझते हैं, इमाम बरहक समझते हैं, ऐसे लोगों की सजा क्या होनी चाहिए? क्या उनका कोई इस्लाम के साथ ताल्लुक रहता है? क्या वो मुसलमान अहले सुन्नत अपने आप को कह सकते हैं? क्या वो मुसलमान भी अपने आप को कह सकते हैं कि जो एक ऐसा शख्स के जिसे इमाम अहमद बिन हंबल ने काफिर कहा हो, यजीद को इमाम अहमद बिन हंबल का तो फतवा है उसके कुफर पर, जिसे काफिर कहा हो, ऐसे शख्स के मुतालिक आज लोग अपना अमीर उसे कहें, और बल्कि जो किसी मजबूरी की बुनियाद पर साथ ना जा सके हों, उन लोगों को नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक ये लोग कहें कि ये नऊज़ु बिल्लाह ये इन्होंने तलाक दे दी नऊज़ु बिल्लाह सैयदा ज़ैनब ज़हरा को, या फिर इन्होंने अपने अमीर का हक देते हुए साथ न दिया, तो ऐसे लोगों को भी मैं समझता हूँ बेनकाब करना ज़रूरी है। हज़रत इमाम अली मकाम सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो सफ़रे करबला किया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हक के लिए किया और हक को वादे करने के लिए किया, और ये भी बताया कि हम हक वाले हैं, हक हमारे साथ है, और हम जहाँ जाएँगे हक हमारे साथ जाएगा, और हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भाई हुसैन हसन भी हक पर थे, हमारे बाबा हजरत अली भी हक पर हैं, हक पर थे, हम भी हक पर हैं, हजरत उस्मान भी हक पर थे, हजरत उमर भी हक पर थे, हजरत अबू बकर भी हक पर थे, और आज हुसैन भी बता रहा है कि वो सारे अपने अपने जगह पर हक पर थे, आज ये करबला में अकेला खड़ा होकर ये बता रहा है कि ये भी हक पर है। वाह वाह सुभान अल्लाह। आपके पास इसी बात पे वापस आते हैं, वकास साहब स्पेन से हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। वालेकुम अस्सलाम भाईजान। जनाब भाईजान गल ये वे के उर्दू जबान ते सानू आउंदी नहीं, जट आदमी हां मैं ते हफजाबाद दा रहण वाला मैं। वाह भाई वाह। ते सानू उर्दू ते नहीं आउंदी नहीं, साडे असी घर दे विच दो भाई तारण रहने आ अहले सुन्नत जमात दे, ते दो भाई इत्थे ने साडे कोल अहले तशीह दे ने। ठीक। मैं कल तुहाडा प्रोग्राम सुनिया ते उहनां नूं आख्या भाई तुसां अज तों बाद मातम नहीं करना क्योंकि किबला साहब ने कुरान दे विचों तुहानूं साबित कर दिता है। ठीक है जी, असि मातम नहीं करते तो तुसी तोहीने रसालत नहीं करनी। असा आख्या कि असा तो रसूल दे गुलाम आ, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलाम आ, असि केड़ी तोहीन कर रहे हैं। उन्होंने जनाब कल दो किताबां लाए ने चुक के किधरों, एक जामिया तिरमजी और एक हदीस बुखारी शरीफ। ओहदे विचों उन्होंने कोई 40 ऐसिया हदीसा 40-50 हदीसा मैनू विखाईया ने जेड़िया वेख के सानू तो रोण आ गया कि इन्हें किन्ने लिखिया ने, इतनी तोहीन की गई है जिदे विच रसालत दी। इन्हां दा तुसी क्यों नहीं पुछदे किन्ने एक लिखिया ने जामिया तिरमिजी ते हदीस बुखारी दे विच? वकास साहब जनाब ए जरा वजाहत कर दे, मेहरबानी होवे। वकास साहब जरा ए दसो तोहीन की होई है? और उस दे विच लिखिया भी ओहदे विच लिखिया वे जनाबे अली ओ तोहीन इंजो दसदे पए ने के आंदे ने के जामिया तिरमिजी दा सफा 83 जिल्द नंबर 1 दे उत्ते लिखिया वे के नबी पाक ने खड़े होके पेशाब कीता सी। ए तुसी पढ़ सकदे जे सफा नंबर 83 जिल्द नंबर 1 अगो जामिया तिरमिजी दे विच सफा 83 जिल्द नंबर 1 दा तकलीफ हुई थी और जब गिर गए थे तो बैठ नहीं पाते थे, तो किया था। ए कोई 100 हदीस होना सानू कल विखाई है मैं अगर इजाजत दे गुजारिश ये है कि असल में कुछ लोग रूप बदल के और अपने नाम चेंज करके अपने हालात चेंज करके और तोहीन है ये तोहीन है। ये बात करनी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
साहिब शरीयत हैं, आप मुख्तार कुल अल्लाह ने आपको बनाया है। पहली बात तो ये है कि हमारे लिए ये बैठ कर पेशाब करना सुन्नत इसलिए है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठ के किया। बेशक। पहली बात तो ये है कि सरकार पर ये इतराज़ क्यों कर रहे हैं? पहले सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अगर सरकार की कमर में दर्द थी, अब यानी आगा पीछा तो पढ़ना नहीं है ना, सियाक व सबाक से हटकर बात कर रहे हैं। पहली बात तो ये है कि इस तरह की बात करना हमारे एक तो मौजू से ये हटके हमें जान, ये फिर मैंने पहले दिन भी कहा था, आज फिर कह रहा हूँ कि जानबूझकर हटाकर दूसरी तरफ ले जाते हैं, और सिर्फ इसलिए कि छोटी छोटी अगर ज़र्बे लगती हैं तो वो हम जान इसलिए नहीं लगाते कि यानी और गंद उबर क्या है, हम इसलिए कहते हैं कि हक वाजे हो और पता चले कि हक क्या है। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इमामुल अंबिया है, सैयदुल अंबिया है, आप साहिब इख्तियार हैं, आप मुख्तार हैं, क्या ये मानते हैं कि नहीं उन्हें? अब जब मुख्तार हैं तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर ने अगर मगरब और इशा को एक वक्त में पढ़ा है मुज़दलफा में जाके, तो क्या ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतराज़ कर देंगे कि इन सलात कानत अलिल मुमिनीन किताब मौकूता, कुरान ने कहा कि हर नमाज अपने मुकर्र वक्त पर फ़र्ज़ है? ठीक। अब बात यह है कि हर वो बात कि जिसको ये पढ़ते हैं ना आगे वाला हिस्सा ना पीछे वाला हिस्सा, उसको देखे बगैर यानी या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबू सलात, सिर्फ ला तक़रबू सलात पढ़ लो, ला तक़रबू सलात तक गए वो अंतुम सुकारा को भूल दिया, भुला दिया। सिर्फ गुजारिश इतनी है अपने भाइयों से, अपने नादरीन से, हम किसी का दिल दुखाने के लिए वल्ला नहीं बैठते, किसी को जख्मी करने के लिए नहीं बैठते, किसी को मारने के लिए नहीं बैठते, किसी से दुश्मनी करने के लिए नहीं बैठते, हम तो यहाँ पर बैठते हैं कि फिक्र अहले बैत हो, बेशक अहले बैत थार की मोहब्बत हो, और अगर कोई जानबूझ कर खींच खींच कर उधर लेकर जाता है, अब कोई सवाल करता है तो उसका जवाब तो देना पड़ता है। हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मासूम हैं, और मासूम भी ऐसे हैं कि इमामुल मासूमीन हैं, और असल मासूम है, असल हकीकी जिनके सदके बाकी के अंबिया को भी मासूमियत अल्लाह ने अता की है, तो उनके मुतालिक इस तरह की बातें करना और सोचना। बाकी रहा यह मसला कि कोई हमें कसम भी उठाकर कहे, कुरान भी उठाकर कहे, तो हम तकिया वाले है ही नहीं। हमारा मजहब सच्चा है, जो अंदर है वही बाहर है, हम जो अंदर की बात है अगर इस बात पर कोई कहेगा तो हम ये तकिया के हवाले से हमारे पास ये सबूत मौजूद है, हम निकाल के बाहर रखेंगे। तकिया कौन कहता है करना चाहिए और कौन करता है और कौन कहता है, इस तरह हम तकिया इसको कहते हैं। लिहाजा इस बात को छोड़ें और अहले बैत के जिक्र की तरह बढ़ें। हमने जो कहा कि ये जिक्र अहले बैत का प्रोग्राम है, जिक्र अहले बैत में हम आगे बढ़ें, तो इसलिए हम हमारी तवज्जो को जानबूझकर वो इधर उधर लेकर जाना ये मुनासिब नहीं है। हम अहले बैत के खादिम हैं, गुलाम हैं, सग हैं उनके दर के, हमारा जीना मरना उनके जिक्र में है। हम यही सिर्फ इख्तलाफ तो इतना है कि उनका जिक्र किस तरह करना चाहिए। हम कहते हैं कि उनका जिक्र कुरान पढ़ के करो, कुरान कहते हैं पढ़ो, उनका जिक्र कुरान में मौजूद है, कुरान पढ़ो, कुरान उनका जिक्र करता है, यानी कुरान ने उनके कसायद कहे हैं। अब जब कुरान उनकी बात करे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान उनकी बात करे, सय्यदा फातिमा ज़हरा उनकी बात करें, हजरत मौला कायनात उनकी बात करें, हजरत हसन उनकी बात करें, हजरत हुसैन अपनी बात करें, सिर्फ अपनी बात में इसलिए कहा कि कर्बला में जो आपका खुतबा है वह पढ़ने के काबिल है, सुनने के काबिल है, कि आपने कर्बला के उस खुतबे में अहले बैत अतहार के फजाइल ही बयान किए हैं और बताया है कि इन फजाइल वाले लोगों के साथ आप खड़े हो गए हो और इनको कत्ल करने के लिए आगे हो। यहां से बात वाजे यही है कि अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात का मजहब मसलक गंदा नहीं है ये, और ना ही गंदगी की किसी को दावत देता है। हम साफ सुथरी बात करते हैं और साफ सुथरी बात समझते हैं। बाकी रहा ये मसला के बदल बदल के इस तरह की शरारतें करना, ये हमें अच्छी नहीं है हमारे। और इसमें एक बात है कि ये मान गए हैं कि मातम नहीं करना चाहिए कल की बात सुन के, ये भी बात ये बात नहीं, मैं आपको ये बता दूं, ये मानना कोई नहीं है, ये असल में बात तो कम से कम किया ना हमने, इकरार तो किया ना हमने, ये ऑनलाइन आके इकरार कर गए हैं कि जो कल बयान किया गया है उससे वो मुतमिन है कि मातम नहीं करना चाहिए। आगे फिर आपने दिल अंदर का गंद निकाला तो वो हमारे किसी आलम ने या किसी कालर ने कल परसों कहा था कि जब हम मैंने ये परसों ये जो हदीस की बात हुई है, लेकिन मैं बात काट रहा हूँ, इस पे आप उनको जो अहले इल्म का प्रोग्राम होता है जो अपनी लाइनों को उस पर उनको जवाब देना चाहिए। नहीं जवाब इसका जवाब है बकायदा, इसके लिए वक्त चाहिए नहीं, और ये हदीस शरीफ में अभी तो हमने जवाब दे दिया इसका कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, अगर पहली बात तो यह है कि कमली वाले का अमल जो है, कमली वाले का काम जो है वो हमारे लिए हुज्जत है, वो हमारे लिए ये सुन्नत है, यानी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौली फैली जो सुन्नत है उसमें हम ये देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसकी इजाजत दी है और किस चीज़ से हमें रोक दिया है। अगर रोक दिया है तो फिर उसे हमें रुकना जरूरी है हमारे लिए, और अगर वो ऐसी सुन्नत है कि जो अमल करने के काबिल है तो फिर उस पर अमल करना है। बाकी रहा मसला ये कि इस बात को दलील बना के तो तौहीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करना, या फिर जिन्होंने रवायात की हैं, अब अहले बैत-ए-तहार की 99% जो रवायात हैं वो तो सहाबा से मिलती हैं,
यानी सारी रवायात ये हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला के नऊज़ बिल्लाह ये इस तरह बात खिलाफ करते हैं। मैं अभी जो रवायत पढ़ रहा था कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरी आंखों ने देखा, मेरे कानों ने सुना और ये मंजर मुझे भूलता नहीं है। सुभान अल्लाह, मुझे मंजर भूलता नहीं है कि हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन के ऊपर खड़े हो गए और हुजूर ने कहा चढ़ते जाओ चढ़ते जाओ। और अब वही हजरत अबू हुरैरा हैं कि जिन्होंने कहा कि मुझे या अल्लाह मुझे 60 हिजरी के आगाज पर से बचा ले, मुझे बचा कौन, यजीद के दौर से पहले मुझे उठा अल्लाह। यानी ये सहाबी रसूल हैं, ये अहले बैत अत्हार से मोहब्बत का दरस है। हम तो इसीलिए हम हमारा अहले सुन्नत वल जमात का ये मसलक और ये हमारी जान है कि वमन मात अला हुब्ब आल मोहम्मद मात शहीदा, वमन मात अला हुब्ब आल मोहम्मद मात तायबा, वमन मात अला हुब्ब आल मोहम्मद मात मगफूरा, वमन मात अला हुब्ब आल मोहम्मद माता अल सुन्नत वल जमा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हम अगर फिर भी किसी साहब का इस बात से भी दिल दुखा हो तो हम ये माफी चाहते हैं, लेकिन दिल दुखाने के लिए नहीं आते, हम तो दिल बढ़ाने के लिए और मोहब्बत अहले रसूल को आप लोगों के सीनों तक पहुंचाने के लिए आते हैं। हमारे साथ सैयद मोहम्मद इरफानी मियां बोल्टन से हैं, उनको प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शाह साहब खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप सब ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत उम्दा प्रोग्राम चल रहा है, बड़ा हसीन अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जितने भी हमारे हुसैनी शेर बैठे हैं, ये एक से एक शेर बढ़ करके अपनी अपनी ललकार अलग अलग अंदाज में दे रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे एक भाई ने अभी अपनी कुछ बुजली का मुजाहरा करते हुए एक नई चीज छेड़ दी कि हुजूर ने खड़े होकर के पेशाब फरमाया और उसको बुखारी शरीफ में नकल किया गया, तो ये इल्ज़ाम इमाम बुखारी पर नहीं कि उन्होंने नकल क्यों किया, क्योंकि ये हदीस पाक है। और जिस जगह पर यह हदीस पाक हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, उसी हदीस के तीन और हदीसों के बाद में हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला के इरशाद से ये बात वाज़े हो जाती है कि एक रग होती है जिसको कहते हैं रगे गामित, उस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पचना लगवाया था जिसकी वजह से उसमें जख्म हो गया था और उस शक्ल में हुजूर बैठ नहीं सकते थे। तो उस वक्त अगर हुजूर ने ये पेशाब फरमाया है तो उस वक्त हुजूर जो हैं वो मरीज के हुक्म में हैं और मरीज के अहकाम से हतमंद से जुदा होते हैं। ये उन हमारे मेरे दोस्त को समझना चाहिए इतराज करने से पहले। दूसरी बात ये है कि मैं ये गुजारिश करूंगा बड़े ही मुअद्दिबाना अंदाज से, बड़े मुअद्दिबाना, इसको किसी किस्म की गुस्ताखी तसव्वुर ना किया जाए। आपके दो साल से प्रोग्राम मुसलसल देख रहा हूँ, जितने भी उलमा तशरीफ लाते हैं माशाल्लाह सैर हासिल गुफ्तगू करते हैं, बड़े ही निकात पेश करते हैं, इल्मी मग्ज होता है। मेहरबानी करके जितना भी अपना पैनल आप रखा करें उसमें उलमा का उनका इंतखाब करें जिनको नजरियात अहले सुन्नत से पूरी अच्छी अच्छी बात उन्होंने किया। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ जितने भी उलमाए किराम तशरीफ लाते हैं सारे के सारे उलमाए अहले सुन्नत हनफी अल्हम्दुलिल्लाह होते हैं। और इमाम अहमद रज़ा ख़ान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह सारे के सारे आपके फॉलोवर होते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। और बाकी कॉलर्स में हर बंदा आ सकता है, कॉल कोई भी बंदा कर सकता है। तो ये नाज़रीन अभी हमारे कॉलर थे जनाब सैयद मोहम्मद इरफानी शाह साहब और बोल्टन से थे। अभी ये हमारे प्रोग्राम की जो स्टूडियो की लाइन है ये क्लोज़ हो चुकी है और कल भी इंशाअल्लाह ताला ये प्रोग्राम बैटल ऑफ़ दी करबला पार्ट टू कल इंशाअल्लाह ताला होगा और कल इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अभी प्रोग्राम ख़त्म नहीं हो रहा, प्रोग्राम अभी चल रहा है लेकिन टेलीफोन लाइन जो हैं वो क्लोज़ हो चुकी हैं। तो आपकी गुफ्तगू इनकी बात जो शाह साहब ने भी अच्छी बात उन्होंने की है और साथ हवाला भी पेश कर दिया है। असल गुजारिश यही है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात अगर वो कर रहे हैं तो कोई शक नहीं इसमें, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माजूर होना या सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उज़र ना होना। हुजूर मैंने जिस तरह पहले किया आप मुख्तार हैं। एक दूसरी बात यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वबारक वसल्लम आप अगर फ़र्ज़ कर लें हमारे लिए ये सुन्नत बना ना बनाएँ
तो हमारे लिए ये कभी कोई हुजूर का कोई भी अमल हिकमत से खाली नहीं है। बिल्कुल, कोई अमल भी हिकमत से खाली नहीं है। बस इस पर अगर शरीयत बनाने के लिए इस पर अगर ईमान हो तो फिर कोई बंदा एतराज़ ना करे, वरना ये किताबें हमारे पास हैं, हम बताएंगे कि असल में क्या क्या किताबों में गंद लिखा गया है। और इंशाल्लाह ताला जब दोबारा सवाल आएगा तो मैं बताऊंगा कि फिर वो लाइन दूसरी चली जाती है, यानी उस तरफ जाना नहीं हम चाहते। सिर्फ इतनी बात है कि मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर नमाज में हमें सजदा साफ करने का तरीका ना बताया होता तो आज हमारी नमाजें मुकम्मल कैसे होती। बेशक, यानी कि इसमें यह कहें कि नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह ताला ने मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ेहन ही नहीं दिया था, या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असहाब के पास या आल के पास, ये बात हरगिज़ नहीं है। ये आमाल जो हैं ये भी हमारे लिए सुन्नत बना दी गई है कि हमारे हम इन पर भी अगर कभी खुदा नहास्ता आज अगर कोई बंदा नहीं बैठ सकता, फ़र्ज़ कर लें अगर कोई बंदा नहीं बैठ सकता बीमारी की वजह से, तो क्या उस बंदे के ऊपर कोई गोली लेकर उसको मार दिया जाएगा कि तू खिलाफ सुन्नत काम कर रहा है? नहीं, क्यों कि मजदूरी की हालत में है वो, तो मजदूरी की हालत में वो नहीं बैठ सकता, लिहाजा उसके लिए ये एक सुन्नत की सुन्नत बन गई। तो इसलिए इस बात को कोई बंदा अपने मर्जी के मुताबिक उसको ऐसे ऐसे करेगा तो ये याद रख लें कि ये इमामुल अंबिया की बारगाह है, किसी आम मौलवी पीर या किसी आम मुज्तहिद या किसी आम जाकिर की बारगाह नहीं है। इमामुल अंबिया की बारगाह में कोई काम कोई बात भी कहनी हो, अगर अहले बैत से कोई मुखलिस है, अगर अहले बैत से या सहाबा से कोई मुखलिस है, तो सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बात करते हुए 100 बार सोचे, 100 बार कि मैं अपने अंदर की प्यास बुझाने के लिए ये बात करते हुए सरकार पर तो नहीं इतराज कहीं करने लगा। इस बात को हमेशा सोचना चाहिए, अल्लाह करीम हदायत नसीब फरमाए। नाज़रीन, आपने खूबसूरत गुफ्तगू सुनी। अल्लामा मिसबाही साहब, क्योंकि आपसे गुजारिश है, ये सईद साहब ने डेनमार्क से सवाल किया था और 2 बार वो आए हैं, वो पूछते हैं कि मारका करबला के बाद क्या किसी ने इसका बदला लेने के लिए अहले मदीना में से किसी ने या किसी और ग्रोह ने कोशिश की है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए अवलन तो जो सियासी मसाइल थे वो इतने संगीन हो चुके थे कि माहौल पर कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल हो गया था। यजीद की मौत के बाद में, और कल किसी ने पूछा भी था कि यजीद कैसे मरा था, तो वो हवारीन करके एक इलाका था, वहाँ वो अय्याशी के लिए किसी औरत के पास में पहुँचा हुआ था, वो उसके पास में शराब पी रही थी और नाच गाना कर रही थी, और उसी हालत में यजीद की मौत हुई है। तो फिर उसको खबर दी गई कि भाई तुम्हारा अमीर जो है वो यहाँ अय्याशी करते हुए मर गया है, तो फिर उसकी लाश को लाया गया और दमिश्क के अंदर उसको दफन किया गया। अय्याशी करते हुए वो अय्याशी करते हुए माजे, जैसा आदमी जैसे कमा तहयौन तमूतून, बिल्कुल कमा तमूतून तुहशरून, कि जैसे मरा जैसे जिंदगी गुजारता ऐसे ही मरता है, तो उसने अय्याशी में जिंदगी गुजारी, तो अय्याशी पर मौत आई, और जैसे मरा है ऐसे ही हशर में उठेगा उन्हीं लोगों के साथ नाचने गाने वालों के साथ में। तो बहरहाल तो ये यजीद का मसला था, और यजीद ने इस तरह की नाफरमानी की। अब उसके बाद में उसका बेटा खलीफा बना यजीद माविया बिन यजीद, उसका नाम माविया था, लेकिन वो बहुत दीनदार नेकोकार था और वो बहुत बीमार भी था, तो उसने ज़्यादा खिलाफत नहीं की है। कुछ रिवायतों में 40 दिन का जिक्र है, और तारीखुल खुलफा में कहा कि कुछ रिवायतों में 2 और 3 महीने का भी जिक्र आया है, लेकिन उसमें उसने कुछ भी नहीं किया। और जब वो मरने लगा तो लोगों ने कहा कि आप किसी और को खलीफा बना लो, तो उसने कहा कि जिस खिलाफत में मैंने देखा कि मेरे बाप ने खानवादाए रसूल को शहीद किया इसी खिलाफत के लालच में, और मैंने उसमें सिवाय तलखी के और कुछ नहीं पाया है, तो जिस चीज़ को मैं अपने लिए जहर समझता हूँ उस जहर का प्याला मैं किसी दूसरे को कैसे पिला सकता हूँ, लिहाजा मैं उसके सिलसिले में कुछ भी नहीं कहता हूँ। और इस तरीके से उसने खिलाफत के लिए किसी को मुंतखब नहीं किया, और बाद में ये खिलाफतों के मसले मुख्तलिफ होते रहे, यहाँ तक कि अहले इराक अहले कूफा उन लोगों के नज़रियात अलग हो गए। इधर मक्का और मदीना में हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खिलाफत का ऐलान किया, उनकी खिलाफत साबित हो गई, और इधर मुख्तार सकफ़ी ने जो अपने आप को क्या है हज़रत अली के शियों में शुमार करता था, उसने हुकूमत संभाल ली, और उसके बाद में जो कातिलीन हुसैन थे मुआविया बिन यजीद के बाद, हाँ फिर उसने उन लोगों के ऊपर क्या है हुकूमत जमा ली, और लोगों को नाम जिनका भी नाम मिला
कि भाई फला फला आदमी ने डायरेक्ट इनडायरेक्ट इसमें हिस्सा लिया है या अपनी खुशी का इजहार किया अहले बैत की शहादत के ऊपर, उन सब को उसने पकड़ा और बहुत ही दर्दनाक सजाएं उनको दी, यहाँ तक कि कितनों को जला दिया, कितनों को काट के उनके गोश्त को उसने कुत्तों को खिला दिया, इस तरह की सजाएँ उन लोगों को दी गईं। और बाद में क्या हुआ कि वही मुख्तार सकाफ़ी नबुवत का दावा करके वो इस्लाम से खारिज हो गया, तो फिर हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर ही ने लश्कर भेजा था और उसके ज़रिए से उसकी सरकोबी की गई और उसमें वो मारा गया, तो इस तरीके से वो भी हलाक हो गया। तो ये फिर इस्लाम में मुंतशरात बहुत रहे और आखिर में बहुत आगे चल के फिर ये मसला मुस्तहकम हुआ है हज़रत अब्दुल्ला बिन हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रदी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में, कि फिर पूरा तसल्लुत इस्लामी कंट्री का एक हो गया और आपको खलीफा राशिद के अंदर शुमार किया गया। माशाल्लाह, नादरीन आपने खूबसूरत जवाब सुना जनाब अल्लामा मिसबाही साहब से। जनाब अल्लामा क़ारी वाजिद साहब की बिला आपसे गुजारिश है, ये मलक इसरार साहब ब्रेडफोर्ड से पूछते हैं, ये यजीद लानती बदबख्त जो है इसका किस ग्रोह से ताल्लुक़ था, वो उसका अकीदा पूछना चाहते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखो जी, ख़ानदानी एतबार से तो उसको किसका बेटा था तो ये तो बड़ी एक वाज़ह बात है, हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बेटा था, लेकिन ज़ाहिर उसका किरदार ऐसा था कि किरदार दुनिया में वो इस काबिल था कि इमाम अली मकाम उसके मुकाबले आए, तो वो बेटा तो अच्छे बाप का था लेकिन उसका अपना किरदार इतना ख़राब था, इस्लाम की वो गलत करता था, जैसे हज़रत ने फरमाया कि वो अयाशी में ज़िंदगी गुजारता था और उसी में वो मर गया, तो इस एतबार से बड़ा वाज़े है उसका किरदार, उसका ख़ानदान। बिल्कुल सही। रशिया साहब आपसे गुजारिश है, ये ऑफ द एयर सवाल अभी आया है, एक तो कल शायद 8वीं मुहर्रम है, डेट कल 8वीं मुहर्रम की है ना? कल 8वीं मुहर्रम, हाँ, तो 9वीं और 10वीं के रोज़े के मुतल्लिक वो पूछते हैं, इस पर ज़रा थोड़ी सी रोशनी डालें जी। 9वीं 10वीं का जो रोज़ा है, चूँकि जो अशूरा का दिन है, ये इमाम अली मकाम की शहादत ने तो इसको एक नया रंग दे दिया, इससे पहले भी अशूरा का दिन एक मुतबर्रिक दिन रहा है और तवारीख में बहुत सारे ऐसे वाक़ियात मिलते हैं, मसलन इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर नार का गुलजार होना, नूह अलैहिस्सलाम की कुश्ती का किनारे लगना और दीगर कई वाक़ियात इस दिन को पेश आए, और मूसा अलैहिस्सलाम की कौम यानी बनी इसराइलियों का फ़िरौनियों से नजात पाना भी इसी दिन वाक़ हुआ। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना शरीफ तशरीफ़ ले गए तो आपने यहूदियों को आशूरा का रोज़ा रखते हुए पाया, तो आपने उनसे सवाल किया कि आप क्यों इस दिन का रोज़ा रखते हैं, तो उन्होंने कहा कि हम इसलिए रखते हैं कि इस दिन हमारी कौम को, हमारे आबाओ अजदाद को फिरौनियों से नजात मिली थी, इसलिए हम आशूरा का रोज़ा रखते हैं। तो सरकार ने फरमाया कि हम इस बात के ज़्यादा हकदार हैं कि हम मूसा अलैहिस्सलाम, वो जो ग्रोह वाली बात आपने की ना कि यजीद का किस ग्रोह से ताल्लुक़ था, तो चूंकि हम मूसा अलैहिस्सलाम के ग्रोह से ताल्लुक़ रखते हैं, जैसा कुरान में सिदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद के जो अम्बिया हैं तो उनके बारे में कहा जाता है इन मिन शियति ही ला इब्राहिम, यानी उन्हीं के ग्रोह में से इब्राहिम, नूह अलैहिस्सलाम के जिक्र आता है कि नूह अलैहिस्सलाम के ग्रोह में से ही फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम, यानी जो एक अकीदे का बंदा होता है वो एक ही ग्रोह का होता है, चाहे कि उनके दरमियान सैकड़ों सदियों सालों का तफावत हो, जैसा कि अल्लामा इकबाल का एक बड़ा खूबसूरत शेर है, आप दोनों अकीदों को वाजा करते हैं, मूसा व फिरौन शब्बीर व यजीद, यानी मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में फिरौन थे, दो अकीदे थे, और शब्बीर के मुकाबले में यजीद था, इन दो कुव्वत आज हयात आमद पदीद, और इन्हीं खैर व शर की आवेजश से जो है वो ज़िंदगी का निज़ाम हयात चलता है। तो सरकार ने कहा कि हमारा ज़्यादा हक है कि हम मूसा अलैहिस्सलाम को फॉलो करें और उनकी खुशी पर हम रोज़ा रखें, तो सरकार ने एक आशूरा का रोज़ा रखा, और फिर आपने ये भी फरमाया कि अगर हम अगले साल तक ज़िंदा रहे तो हम दो रोज़े रखेंगे ताकि यहूद के साथ जो मुशाबियत है वो ख़त्म हो जाए और मुशाबियत लाजम ना आए, और हम ताकि दो रोज़े रखें, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम का ये अमल इस पर साबित है। माशाल्लाह, नादरीन आपने खूबसूरत गुफ्तगू सुनी, मैं अपने मेहमानों की खिदमत में गुजारिश करूंगा, अभी हमारे पास 7 मिनट हैं और मैं सबकी किस्मत में ये खिदमत में गुजारिश करूंगा, सबकी खिदमत में गुजारिश करूंगा कि अभी अपना आखिरी मैसेज सिर्फ 1.5 मिनट में आप नादरीन की खिदमत में पेश फरमाएं, आज के प्रोग्राम के हवाले से आखिरी मैसेज। गुजारिश फिर मैं एक बार दोहराना चाहता हूँ आपने कि हमारे तमाम नादरीन उन लोगों को बेनकाब करें कि जो लोग अहले बैत अतहार के दुश्मन थे, दुश्मन रहे और दुश्मन हैं,
आज भी, यानी आज 10-20% लोग वो हैं कि जो अहले बैत अतहार का जिक्र सुनने से भी उनको तकलीफ़ होती है, और ऐसे लोगों को बेनकाब करना बहुत ज़रूरी है, जिस तरह के मैंने किताब के हवाले जात भी दिए। और आज के इस पुरफितन दौर में लोग टेलीविजनों पर आकर तो इमाम यजीद को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक सियासी लड़ाई की तरफ जाने वाला नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक कहते हैं। तो ऐसे लोगों को ज़रूर में ज़रूर बेनकाब करें, क्योंकि इस तबके का ताल्लुक न सिर्फ अहले बैत की दुश्मनी से है, बल्कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी गुस्ताख हैं, सहाबा के भी गुस्ताख हैं। ज़्यादा इस तबके को बेनकाब करना बहुत ज़रूरी है। अपने कॉलर्स और अपने नाज़रीन की खिदमत में मैं गुजारिश ये करता हूँ कि कोशिश ये किया करें कि अहले बैत अतहार की मोहब्बत और फ़ज़ाइल में। एक बात, एक हमारी एक बहन ने एक सवाल किया था और बड़ी मिन्नत से उसने कहा था कि ये बताएँ कि करबला के शहदा जब वो आए तो वो गिरजे वाले, यानी किसे एक पादरी का वाक्य उन्होंने कहा था। हाँ। तो सिर्फ दो लफ्जों में वो, अगर इजाज़त दें तो अर्ज़ कर दूँ कि वो मशहूर वाक्य यूँ है कि जब ये काफिला वहाँ कर्बला के बाद चलने लगा तो वहाँ यजीद की जानब, इब्न ज़ियाद की जानब चलने लगा, तो रास्ते में एक गिरजा आया था और वहाँ पर ठहरे, तो गिरजे का जो पादरी है उसने पूछा कि ये काफिला कौन सा है और ये कौन लोग हैं ठहरे जब, तो उस उन लोगों ने कहा कि ये काफिला अहले बैत अतहार के कुछ लूटे फूटे लोग हैं, और ये सर जो हैं ये अहले बैत अतहार के, ये हुसैन का सर है, ये अली अकबर का है, ये अली असगर का है। जब ये बातें कही गईं तो वो पादरी कहने लगा ये वो इमामुल अंबिया की औलाद हैं। तो उसने कहा कि फिर तो ये कितने बदनसीब लोग हैं। कहा कि इधर आओ ठहरो, कहा कि 10 दिनार ले लो और ये जो मुबारक सर हैं ये थोड़ी देर के लिए हमें अता कर दो। और अंदर ले गया और उनको धोया, खुशबू लगाई और अपनी बीवी से कहा कि इनकी अहले बैत अतहार की जो बीवियाँ हैं उनकी खिदमत कर। और जब रात हुई तो नूर निकलते हुए देखकर आंख लगी, कमली वाले तशरीफ़ लाए और कलमा पढ़ा के उसे मुसलमान कर दिया। तो ये मशहूर रवायत सवाए के मोरका में भी मौजूद है और भी सीरत की बहुत सारी किताबों में और तारीख़ की बहुत सारी किताबों में ये मौजूद है माशाल्लाह। अल्लामा मिसबाही साहब की आपसे भी मैं गुजारिश करूँगा, आप चूँकि टाइम ज़रा थोड़ा और शॉर्ट हो गया है तो आखिरी मैसेज ज़रा थोड़े टाइम में। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मैं इस सिलसिले में तमाम अहले सुन्नत वल जमात से गुजारिश करूँगा कि करबला के जो सानिहा का ताल्लुक है वो एक तारीख के साथ में है, और तारीख की लिखाइयों में रतब व याबिस बेशुमार भरे पड़े हैं। इस वजह से चाहे उलमाए किराम हो चाहे अवाम हो, अवाम को तो अज़ ख़ुद तारीख की किताबों से कोई फ़ैसला लेना ही नहीं चाहिए, और उलमाए अहले सुन्नत से भी मैं गुजारिश करूँगा कि तारीख की हर बात को वो मज़हब की शनाख्त ना बनाएं। इस वजह से कि तारीख मज़हब की बुनियाद नहीं बन सकती है। तारीख का काम होता है सिर्फ़ अकवाल को नकल करना, वो उसमें ये भी इम्तियाज़ नहीं करते हैं कि इनमें से किस कौल को तरजीह दी जाए और किस कौल को न दी जाए। इस वजह से हर ऐसी तारीख के जिसकी किसी भी खबर से अहले बैत की गुस्ताखी होती हो या अहले बैत पर कोई इल्ज़ाम आता हो या उसकी वजह से किसी भी सहाबाए किराम में से किसी के ऊपर भी कोई हराम के इर्तिकाब का इल्ज़ाम जाता हो, ऐसी तमाम तारीखों को हम गलत तारीख कह करके उसके ऊपर एतमाद नहीं कर सकते हैं और ऐसी बातों को अपनी गुफ्तगू का महवर नहीं बना सकते हैं। माशाल्लाह, अल्लामा क़ारी वाजिद साहब क़िबला, आप भी आज के प्रोग्राम के हवाले से शॉर्ट मैसेज नाज़रीन की खिदमत में। जी, मेरी गुजारिश ये है तमाम सुनने वाले नाज़रीन से कि जिस इस्लाम के लिए हज़रत इमाम आली मकाम ने कुर्बानी दी है, उस इस्लाम को, उस दीन को समझने की कोशिश करें और उस पर अमल पैरा होने की कोशिश करें। इसमें बड़ा सुकून है, बड़ी राहत है, बिलखसूस कुरान हकीम हदीस तैयबा से अपना ताल्लुक कायम करें। रमज़ कुरान अज़ हुसैन आम वक्ते, तो कुरान की रमज़ को समझना है तो हुसैन की ज़िंदगी को समझें। तो मैं समझता हूँ कि इसी में फलाह है, इसी में कामयाबी है, इसी में राहत और सुकून है। अल्लाह ताला हमें इस्लाम को समझने की तो माशाल्लाह। हज़रत शाह साहब, शॉर्ट मैसेज। सब क़िबला, बस यही अर्ज़ करना है कि वाक़िया करबला क्यों पेश आया और इमाम अली मकाम को शहीद करने वाले लोग जो थे वो सरकार के करीबी ज़माने के लोग थे, लेकिन उनसे इतनी बड़ी गलती क्यों सरजद हुई कि वह नबी करीम अलैहिस्सलाम का वो पैगाम भूल गए कि जो आपने आखिरी बात भी यही फरमाई कि अखलिफूनी फ़ी अहले बैती, कि मेरे अहले बैत के मामले में मेरे जानशीन बन जाओ, और उज़क्किरुकुमुल्लाह फ़ी अहले बैती, मैं अहले बैत के मामले में तुम्हें रब की याद दिलाता हूँ। और इसका नक्शा अगर आप मुझे इजाज़त दें तो रुबाई सुल्तान अरफीन की, आप फरमाते हैं कि जेकर दीन इलम विच होंदा
ਤਾਂ ਸਿਰ ਨੇਜ਼ੇ ਕਿਉਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਜੇਕਰ ਦੀਨ ਇਲਮ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਸਿਰ ਨੇਜ਼ੇ ਕਿਉਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਜੇ ਕੁਝ ਮੁਲਾਜ਼ਾ ਉਸ ਦਰ ਦਾ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਖੈਮੇ ਤੰਬੂ ਕਿਉਂ ਸੜਦੇ ਹੋ ਯਾਨੀ ਉਨ ਲੋਕਾਂ ਸੇ ਕਿਆ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਸਭ ਕੁਝ ਜਾਣਨੇ ਵਾਲੇ ਥੇ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਉਨਮੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਥੇ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਬਾਤ ਜੋ ਉਨਸੇ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਅਹਿਲ-ਬੈਤ ਕੇ ਮਕਾਮ ਕੋ ਭੁੱਲ ਕੇ ਆਗੇ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਜੇਕਰ ਮੰਦੇ ਬੈਅਤ ਰਸੂਲੀ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਕਿਉਂ ਬੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪਰ ਸਾਦਕ ਦੀਨ ਤਿਨਾਂ ਦੇ ਬਾਓ ਜੋ ਸਿਰ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਯਾਨੀ ਅਹਿਲ-ਬੈਤ ਕਾ ਮਕਾਮ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਨਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਮੇਂ ਸਰ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਆ ਜਾਏ ਨਾ ਕਿ ਉਨਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਮੇਂ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁਆ ਜਾਏ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਹਮੇ ਅਹਿਲ-ਬੈਤ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਇਸੀ ਪਰ ਹਮ ਸਭ ਕਾ ਖਾਤਮਾ ਫਰਮਾਏ माशाल्लाह नाज़रीन आपने आज ख़ूबसूरत प्रोग्राम देखा और आज हमारा टॉपिक था बतलाफ करबला और पार्ट वन था आज कल भी यही मौजू होगा पार्ट टू के साथ और इंशाल्लाह ताला कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी आपसे गुजारिश है कि बाकी और अभी मुझे फिर बताया गया है कि नौवीं और दसवीं के रोज़े के मुतल्लिक मैं आपसे अर्ज़ करूँ चूँकि कल आठवीं मुहर्रम है और परसों नामिया परसों और चौथ आपने रोज़ा रखना है यानी सुबह संडे है कल नहीं मंडे और ट्यूसडे का हाँ वो रखना चाहें तो रख लें मैं नौवीं और दसवीं की बात कर रहा हूँ रखना चाहें तो वो रख सकते हैं बेशक पूरा महीना रखते रहें लेकिन जो नौवीं और दसवीं का रोज़ा है वो मंडे और ट्यूसडे को बनता है उसमें आप रोज़ा रखेंगे और मैं अभी अपने सारे पैनल का बड़ी मोहब्बत के साथ एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ आपने अपना कीमती टाइम निकाला और तशरीफ़ लाए और नाज़रीन आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि बड़ी मोहब्बत के साथ आपने प्रोग्राम देखा और बड़ी मोहब्बत भरी कालें भी की अल्लाह करीम आपको जज़ाए खैर अता फरमाए कल इंशाअल्लाह ताला दोबारा मुलाकात होगी और इसी के साथ मुझे प्रोग्राम ख़त्म करने की इजाज़त दीजिए और अभी जाएंगे जनाब अदील अहमद रज़ाकी साहब के पास और उनसे गुजारिश करेंगे कि अहले बैत अतहार की बारगाह में हदिया मनकबत पेश करते हैं और इसी के साथ प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा अभी चलते हैं जनाब अदील अहमद रज़ाकी साहब के पास सैयद ने करबला में वादे निभा दिए हैं सैयद ने करबला में वादे निभा दिए हैं दीने मुहम्मदी के दीने मुहम्मदी के गुलशन खिला दिए हैं सैयद ने करबला में वादे निभा दिए हैं बोले हुसैन मौला बोले हुसैन मौला दीने नबी की खातिर एक एक करके मैंने एक एक करके मैंने हीरे लुटा दिए हैं सैयद ने करबला में वादे निभा दिए सैयद ने करबला में वादे निभा दिए हैं ज़ैनब की गोद में थे ज़ैनब की गोद में थे दो फूल जो महकते ज़ैनब की गोद में थे दो फूल जो महकते ज़ैनब ने वो भी दोनों राहे खुदा दिए सैयद ने करबला में वादे निभा दिए हैं दीने मुहम्मदी के
गुलशन खिला दिए हैं सैयद ने करबला में वादे निभा दिए हैं दीने नबी पे वारी दीने नबी पे वारी कासिम ने भी जवानी अब्बास ने भी अपने अब्बास ने भी अपने बाजू कटा दिए हैं सैयद ने करबला में वादे निभा दिए हैं दीने मुहम्मदी के गुलशन खिला दिए हैं सैयद ने करबला में वादे निभा दिए हैं सैयद ने करबला में वादे निभा दिए।